इस कार्यक्रम को। अजं शाश्वतं कारणं कारणानां, अजं शाश्वतं कारणं कारणानां, शिवं केवलं भासकं भासकानां। तुरीयं द्वैतहीनं, नमस्ते नमस्ते विभो विश्वमूर्ते, नमस्ते नमस्ते चिदानन्दमूर्ते, नमस्ते नमस्ते तपोयोगगम्या, नमस्ते नमस्ते श्रुतेर्जनगम्या। ओम नमः शिवाय। So by the permission of all the eminent personalities and scholars who are present here, I'm starting today's program. Today, in our Saturday lecture series, we are going to organize our second lecture. As we all know that tomorrow we are going to celebrate 150th birth anniversary of Maharishi Aurobindo. So on this very special occasion, we are lucky enough that we are having very special guests, very special scholars from the different part of the country. Professor R.C. Pradhan from Hyderabad, Professor Ramesh Chandra Sinha from Patna. So, but amazingly, and Professor Shri Prakash Pandey, amazingly, they are all our ex-students of Banaras Hindu University. They are all alumni of Banaras Hindu University. तो प्रतीक प्राची कामेल सुंदर जो काशी हिंदू विश्वविद्यालय की अलग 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 विश्वविद्यालयों में, भारत के अलग अलग विश्वविद्यालयों में जाकर के इन्होंने जलाई है, तो हम सबका बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ फिलोसफी एंड रिलीजन के इस डायस से, सबकी ओर से मैं आप सबका स्वागत करती हूँ आज के हमारे कार्यक्रम में। अवर गेस्ट ऑफ ऑनर प्रोफेसर आर सी प्रधान जी हैं और उत्कल यूनिवर्सिटी कर्नाटका में हैदराबाद में अलग अलग विश्वविद्यालयों में इन्होंने अध्यापन कार्य किया है और 2015 में अवकाश ग्रहण करने के पश्चात हैदराबाद यूनिवर्सिटी से इन्होंने बहुत सारी पुस्तकों का प्रणयन किया है, फिलोसफी ऑफ लैंग्वेज पर, माइंड पर, कॉन्शियसनेस पर, जिसका मैंने भी अध्ययन किया है और बहुत वाइड रेंज है इनकी अध्ययन की। और प्रोफेसर आर सी सिन्हा के बारे में मैं क्या बताऊं, our today's program will be presided by Professor Ramesh Chandra Sinha ji, who has been professor and head department of philosophy Patna University. He obtained his PhD from Banaras Hindu University. He has been awarded senior fellowship by Indian Council of Philosophical Research, New Delhi, to work on the project Religious Identity and the Concept of Other. In about 40 years of teaching and research, he has written 3 books. And he edited 5 books. He has contributed quarterly Journal of Akhil Bharatiya Darshan Parishad, and also the chief editor of Philosophical Quest, Simant Naitikta, Subaltern Morality, his new contribution to the field of applied philosophy. He was a member of Senate and Syndicate of Patna University. He has received J.P. Lok Nayak Samman from the Vice President of India, Vidya Bhushan Award from Vidyut Parishad Varanasi. A facilitation volume entitled The Dimensions of Applied Philosophy has been published by Akhil Bharatiya Darshan Parishad to honor his contribution in the world of philosophy. He was former fellow of Indian Institute of Advanced Studies, Shimla, and former president of Patna University Teachers Association, and presently he is chairman of Indian Council of Philosophical Research, Ministry of Education, New Delhi. And our today's speaker, Professor S.P. Pandey, is a very well-known personality among us. He is a very popular teacher,
He's professor of Banaras Hindu University, our Department of Philosophy and Religion, since 2004. And I think that among students, the mostly students in the meeting are of our department. So I think that there's no need to give any introduction of Professor Pandey, a well-known scholar of Sri Aurobindo as well. Sir, our head of the department, Professor Anand Mishraji, I would like to call upon our head of the department to welcome our scholars and to invite our honorable speaker, Professor S. P. Pandeyji, for present his views on logical foundations of Sri Aurobindo's philosophy. Over to you, sir. Thank you. Professor Anand Mishraji, our head of the department. Sir. Honorable Chairperson Professor R.C. Sinha sir, Chairman Indian Council of Philosophical Research, New Delhi, Guest of Honor Professor R.C. Pradhan sir, former Professor and Head Hyderabad University, respected Speaker Professor S.P. Pandeyji, Convener Dr. Shruti Mishra ji, Professor Paneer Selvam sir, Professor D.N. Tiwari ji, Professor M. Singh ji, other senior faculties of our own department, our colleagues, students, and the learned scholars connected to this seminar. I welcome you all in the Saturday seminar of the Department of Philosophy and Religion, Banaras Hindu University. I especially welcome Professor R.C. Sinha sir on this occasion. And as you know, being chairman of Indian Council of Philosophical Research and chief editor of JICPR and Darshanik Trimasik, Professor Sinha is the most busy and most sought after person in Indian philosophical world today. If he gave us his consent to preside over the seminar, it is only due to his long association and love for the department. As Darshuti has pointed out, Professor Sinha got his PhD from this. In fact, the department is more of Professor Sinha and Professor R.C. Pradhan sir. For they were associated with the department when most of us were not even born. In fact, the department is yours, sir. We are just running it. I welcome you, sir, in your own department. Thank you. I also welcome Professor R.C. Pradhan, sir. R.C. Pradhan sir, like Professor Sinha, did his PhD from this department. Later on, he did his postdoctoral from Oxford University. Professor Pradhan is considered to be one of the most found scholars of philosophy of India, and especially of Wittgenstein. I usually say that his book, Human Development in Analytical Philosophy, is one of the best books written anywhere on analytical philosophy. The Pradhan is primarily known for his contribution in Western philosophy, but we should not forget that one of his early writings was on Sri Aurobindo. In his recent book,
Metaphysics of Consciousness, published from Springer, 2020, finally finds his own view of consciousness near to Aurobindo. I welcome you here in the seminar on Aurobindo's philosophy. Friends, our learned speaker is Professor S.P. Pandey. Professor Pandey belongs to the long tradition of Aurobindo's scholarship of this discipline, right from S.K. Maitra to Professor S.P. Pandey. The department has been a seat of Aurobindo's studies. Professor S.K. Maitra, Professor R.S. Mishra, Jawaharlal Mehta, Professor Sinha, Professor U.C. Dubey sir, Professor S.P. Pandey, all these people actually made popular, made Aurobindo's philosophy popular with the academic philosophy. In fact, the department has a care of Aurobindo's philosophy, Karna Singh, Professor Kishore Gandhi, these were people who were professors on that chair. I am really thankful to Professor Pandey who agreed to deliver his talk on Sri Aurobindo's philosophy. I welcome you, sir. Friends, tomorrow is 150th. Or from tomorrow, we shall be celebrating 150th anniversary of Aurobindo's birth. You know, from tomorrow, we shall be celebrating 75th Independence Day celebration, Amrit Mahotsav of Azadi. On the eve of that, we have organized a seminar on Aurobindo's philosophy. It is really very interesting that Aurobindo for the first time gave slogan for Indian independence. He devoted his life politically for the cause of the nation, later on spiritually for the cause of nation, and look, ultimately, we got freedom on his birthday. So we have organized a short seminar on Aurobindo's philosophy. I welcome you all who are connected to this seminar. I welcome you all. Thank you, sir. श्रुति सर जी सर Invite the speaker. I would like to invite our speaker, Professor Shri Prakash Pandey ji. As I have told it earlier, that our head of the department, Professor Anand Mishra ji, will give a welcome speech, as well as he will invite Professor Shri Prakash Pandey ji, who is our speaker of today's seminar. So again, I would like to call upon Professor Shri Prakash Pandey ji to give the speech on Sri Aurobindo's logical dimensions. Thank you. गंगा तरंग रमणीय जटाकलापम गौरी निरंतर विभूषित वांग भागम नारायण प्रियमनंग मदापहारम वाराणसी पुरपतिम भज विश्वनाथम
आभासी पटल पर उपस्थित आप सभी विद्वत जनों को मैं प्रणाम करता हूं और अपने विद्यार्थी बंधुओं को अपनी शुभकामनाएं देता हूं। जितना प्रोफेसर आनंद जी ने और डॉक्टर श्रुति ने मेरे बारे में बताया ऐसा कुछ है नहीं। मैं भी अरविंद दर्शन का एक विद्यार्थी हूं और चूंकि हमारे विभागाध्यक्ष प्रोफेसर आनंद जी ने मुझे आदेशित किया कि कुछ श्री अरविंद के जयंती पर हो जाए और आप कुछ कह दीजिए, कुछ बात कर लीजिए, तो बहुत सारी व्यस्तताओं के बावजूद मैंने इसे स्वीकार किया यह मानते हुए कि ऐसे अवसर पर जब हम श्री अरविंद के बर्थ एनिवर्सरी भी मना रहे हैं और स्वतंत्रता जयंती की 75वीं वर्षगांठ भी मना रहे हैं तो हमें लगा कि एक बहुत अच्छा सुअवसर है जिस पर हम लोग बात ऐसे व्यक्ति के बारे में कर सकते हैं जिसका संबंध स्वतंत्रता संग्राम से भी रहा हो, साधना से भी रहा हो और जिसका संबंध साहित्य सृजन से भी रहा हो। ऐसे व्यक्तित्व के रूप में हम लोग श्री अरविंद को देखते हैं। कभी जब ब्रेडले ने यह बात कही थी कि अपियरेंसेज आर अपियरेंस ऑफ रियलिटी सो दे आर रियल, तो इस बात को स्वीकार करने में हम लोगों को दिक्कत हो रही थी, लेकिन आज आभासीय पटल पर आप सबके अपियरेंसेस को रियलिटी मानकर मैं प्रणाम करता हूं और अपनी बात मैं शुरू करता हूं। यह व्याख्यान प्रोफेसर सिन्हा सर श्री अरविंद दर्शन के एक बहुत बड़ी अथॉरिटी हैं और मैं उनके सामने क्या बोल सकता हूं, बस इतना ही है कि मेरा एक प्रयास है श्री अरविंद दर्शन के बारे में कुछ कहने का और खास तौर से श्री अरविंद दर्शन की तार्किक पृष्ठभूमि के बारे में कुछ कहने का। यह व्याख्यान हमारे विद्वत जनों के लिए शायद कुछ नहीं हो सकता है, लेकिन मेरा प्रयास मेरे विद्यार्थियों के लिए जरूर है जो श्री अरविंद दर्शन के अध्येता हैं और अरविंद दर्शन के बारे में कुछ पढ़ना लिखना चाहते हैं। सामान्यतया समकालीन या आधुनिक भारतीय दार्शनिकों की पृष्ठभूमि को जब हम देखते हैं तो वहां एक नई चीज हमें दिखाई देती है और वह यह कि प्रायः ये सभी दार्शनिक शास्त्रीयता से मुक्त होकर मानव जीवन की समस्याओं से संबद्ध कर दार्शनिक चिंतन करना चाहते हैं। इनके लिए जगत और उसमें रहने वाला मनुष्य, इन दोनों के गरिमा का प्रश्न महत्वपूर्ण है और यह प्रश्न केवल उनके लिए महत्वपूर्ण नहीं है, यह प्रश्न हमारे वैदिक ऋषियों का के संदेह उनके उस संदेश के कारण है जिसमें उन्होंने मनुष्य को अमृतस्य पुत्रः कहा था। जो मनुष्य अमृत पुत्र था, जो संसार समस्त साधनों के साधने का, हमारे पुरुषार्थ के साधन का एक माध्यम है, उसके बारे में आज की और की अवधारणा और हमारे शास्त्रों में जो उसकी अवधारणा हमको किंचित दिखाई देती है, खासतौर से जो निषेधवादी प्रवृत्ति की जो अवधारणा दिखाई देती है और मनुष्य के बारे में तू दयालु दीन है, तू दानी, हम भिखारी हों, प्रसिद्ध पातकी, तू पाप पुंजारी, मैं पापी हूं, भिखारी हूं, इस तरह के आत्मगौरव की हीनता से जिस प्रकार का संदेश लोगों को मिला और किंचित मनुष्य उससे विचलित हुआ, उस मनुष्य की गरिमा को पुनर्वापस लाना, वैदिक ऋषियों के उस संकल्प का पुनर्जागरण करना और जिस जगत में, जो जगत हमारे
शारीरिक, बौद्धिक और मानसिक संवर्धन का केंद्र है उसकी यथार्थता को स्वीकार करना, ये आधुनिक भारतीय दार्शनिकों के चिंतन का केंद्र बिंदु रहा। और उसी परंपरा में श्री अरविंद भी आते हैं। श्री अरविंद के बारे में प्रोफेसर आनंद जी ने उनके जीवन के बारे में बहुत सारी चीजें बताई, उनके कंट्रीब्यूशन के बारे में साहित्य से लेकर दर्शन से लेकर के, और मैं अगर कहूं कि श्री अरविंद आधुनिक भारतीय चिंतकों में उपनिषदों के एक सशक्त व्याख्याता हैं, व्याख्याकार हैं, तो यह कहने में हमें कोई संकोच नहीं है। विषय की शुरुआत में श्री अरविंद के उसी विचारणा से मैं शुरू करना चाहता हूं, और शायद उसकी पृष्ठभूमि लेना मेरे लिए आवश्यक भी है कि यद्यपि उपनिषद और भगवत गीता, उपनिषद वेद इत्यादि की परंपरा से अद्वैत वेदांत भी अपनी शुरुआत करता है, उसको केंद्र में मानकर अपना चिंतन देता है, और उसको केंद्र में मानकर श्री अरविंद भी अपना चिंतन देते हैं, लेकिन दोनों के चिंतन का प्रतिफलन अलग अलग होता है। गोया कि अद्वैत वेदांत की एक लंबी परंपरा रही है और उस परंपरा में आचार्य शंकर ने उसको व्यवस्थित करने का कार्य किया, और उस व्यवस्थापन में आचार्य शंकर का दर्शन किस सीमा तक सफल है यह मेरे मूल्यांकन का विषय नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि आचार्य शंकर के दर्शन को देखकर आचार्य शंकर का दर्शन कहीं ना कहीं श्री अरविंद के चिंतन की पृष्ठभूमि में है। जो तार्किक पृष्ठभूमि श्री अरविंद की है, मुझे लगता है वो मैक्सिमम अद्वैत वेदांत की पृष्ठभूमि से मिल रही है। श्री अरविंद के शाश्वत विचार हमारे वेद से, पुराण से, उपनिषदों से, भगवत गीता से आ रहे हैं, लेकिन जो तार्किक पृष्ठभूमि उनके दर्शन की है, जो तार्किकता है, वो तार्किकता मुझे लगता है कि शायद अद्वैत वेदांत के मूल्यांकन से आ रही है। हम उसकी चर्चा करेंगे। हम सभी जानते हैं कि भारतीय दर्शन में दो चिंतन धाराएं सर्वाधिक प्रचलित हैं, एक है भौतिकवादी विचारधारा और दूसरी है आध्यात्मवादी विचारधारा। भौतिकवादी विचारधारा तत्वों को श्रेष्ठतम मानकर उससे जगत इत्यादि के उत्पत्ति की व्याख्या करती है, और आध्यात्मवादी विचारधारा चेतन तत्व को श्रेष्ठ मानकर उससे जगत के उत्पत्ति इत्यादि की व्याख्या करती है। और ये दोनों ही विचारधाराएं एक दूसरे के विरोधी के रूप में भारतीय परंपरा में लोगों की व्याख्या का विषय बनती रही हैं। आध्यात्मवादी विचारधारा में खास तौर से वेदांत की विचारधारा महत्वपूर्ण है, और वेदांत की विचारधारा में सर्वाधिक महत्वपूर्ण अद्वैत वेदांत की विचारधारा है, इसलिए क्योंकि आचार्य शंकर ने प्रस्थानत्रयी पर भाष्य केवल इसलिए नहीं लिखा कि वो मात्र भाष्य हैं, इसलिए लिखा कि ये तीनों के तीनों प्रस्थानत्रयी भाष्य, जिसमें श्रुति स्मृति और तर्क प्रस्थान हैं, इसमें श्रुति सिद्धांत पक्ष का, स्मृति व्यवहार पक्ष का और ब्रह्मसूत्र तर्क पक्ष का स्थापन करें। दूसरे शब्दों में अगर मैं कहूं तो आचार्य शंकर ने अपने दर्शन की तार्किक प्रतिष्ठा के लिए, जिसमें श्रुति, युक्ति और अनुभूति का समन्वय है, इन तीन प्रस्थानों के माध्यम से उन्होंने यह प्रयास किया, और उस प्रयास में आचार्य शंकर ने बहुत कुछ सफलता भी पाई। प्रयोग के दृष्टिकोण से हम, ये मेरी अपनी सोच है कि जो श्रुति प्रस्थान है वह सिद्धांत पक्ष है, जो स्मृति प्रस्थान है वह व्यवहार का पक्ष है, और जो तर्क प्रस्थान है वह इस व्यवहार और श्रुति इन दोनों की तार्किक प्रतिष्ठा का पक्ष है वो, और इसी आधार पर आचार्य शंकर ने समन्वय करने की कोशिश भी किया है।
इस समन्वय में आचार्य शंकर ने जिन उपनिषद वाक्यों का अधिकतम मैं कहूं, वैसे तो उपनिषद पर भाष्य उन्होंने लिखा है तो ये मैं कह नहीं सकता, लेकिन खासतौर से अद्वैत वेदांत के लिए जिन वाक्यों का प्रयोग अद्वैत वेदांती लोगों के बीच प्रसिद्ध है, जिनमें कुछ तत्वमीमांसीय वाक्य हैं और कुछ ज्ञानमीमांसीय वाक्य हैं, सब प्रयोजन मैं ये बात कह रहा हूं। इसलिए मैं ये बात कह रहा हूं क्योंकि आचार्य शंकर के दर्शन में सत्य और सत्ता इन दोनों के संदर्भ परम सत्ता के ज्ञानमीमांसीय और परम सत्ता के तत्वमीमांसीय स्थापना के लिए हुए हैं। जब आचार्य शंकर ब्रह्म जब गोया कि यह आचार्य शंकर का कथन नहीं है, उपनिषद का कथन भी नहीं है यह, लेकिन सामान्यतः अद्वैत वेदांत के बारे में जब ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या की बात की जाती है तो इसका सीधा मतलब है कि वहां ब्रह्म के सत्यता का प्रतिपादन किया जाता है और हम यह जानते हैं कि सत्य जो होता है वो प्रमाणापेक्षी होता है। जब भी हम किसी से कहते हैं कि यह बात सत्य है तो वह हमसे तुरंत पूछता है कि इसका लिए इसके लिए प्रमाण क्या है। इसका सीधा मतलब है कि ब्रह्म सत्यम यह जो प्रमाणापेक्षी जो ब्रह्म का स्वरूप है वह प्रमाणा स्वरूप जगत सापेक्षता के संदर्भ में जब प्रश्न खड़ा होता है तो यह प्रश्न खड़ा होता है कि ब्रह्म सत्यम है, अर्थात जगत के मिथ्यात्व के प्रसंग में या उसके सापेक्ष ब्रह्म सत्यम का प्रश्न उठता है। ये एक प्रमेय इसकी ये एक प्रमाण प्रमाण मीमांसीय इसकी स्थिति इस वाक्य की है। लेकिन दूसरी स्थिति है जहां केवल तत्वमीमांसीय प्रतिष्ठा के संदर्भ में वाक्य प्रयोग किए गए हैं, तत्वमसी महावाक्य है, अहम ब्रह्मास्मि वाक्य है या जितने सारे वाक्य हैं, ये सारे के सारे वाक्य इस बात की प्रतिष्ठा करते हैं कि हम उसको नहीं जान सकते, तर्क से नहीं जान सकते, प्रमाण से नहीं जान सकते। तो उपनिषद में ब्रह्म के संदर्भ में प्रमाण से संबंधित भी वाक्य है और उपनिषद में ब्रह्म के संदर्भ में प्रमाण निरपेक्ष वाक्य भी है, जहां हम कहते हैं कि नैषा तर्केण मतिरापनेया जतो वातो निवर्चन्ते अप्राप्य मनसासः, हम उसको तर्क से नहीं प्राप्त कर सकते। और शायद आचार्य शंकर अंततः यह बात इस रूप में स्वीकार ही कर रहे हैं कि कहीं न कहीं से हम उसको तर्क के द्वारा नहीं स्वीकार कर सकते। श्री अरविंद कहते हैं कि जब उस परम सत्ता को हम तर्क के द्वारा नहीं स्वीकार कर सकते, उस परम सत्ता का स्वरूप भौतिक नहीं हो सकता, तो क्या कोई ऐसा उपनिषद वाक्य नहीं है जिस उपनिषद वाक्य के संदर्भ में हम इस चीजों को देखें? शर्मिंद की स्पष्ट अवधारणा है और कहते हैं कि एक तीसरे प्रकार का वाक्य भी उपनिषद में प्रयोग किया गया है जिस पर शायद जिसकी जिसके व्याख्या की अपेक्षा है और शायद उसकी व्याख्या से हम लोगों की इस ज्ञान मीमांसी और तत्व मीमांसी जो समस्या का जो समस्या है उसका समाधान मिल जाए या भौतिकवाद और आध्यात्मवाद की समस्या का समाधान मिल जाए। और वो तीसरे तरह का वाक्य है जो ज्ञान मीमांसा और तत्व मीमांसा दोनों को समेकित किए हुए वाक्य है, वह है सर्वम खलु इदं ब्रह्म, सब कुछ ब्रह्म ही है। और इसीलिए शायद ब्रह्मसूत्र का पहला सूत्र जिसमें वादरायण ब्रह्म साधातो ब्रह्म जिज्ञासा की बात करते हैं कि ब्रह्म जिज्ञासा करनी चाहिए, वहां ब्रह्म की जिज्ञासा की बात वो नहीं कह रहे हैं, वो ब्रह्म विषयक जिज्ञासा की बात कर रहे हैं। क्योंकि ब्रह्म की जिज्ञासा में जो तत्पुरुष समास है, ब्रह्म की जिज्ञासा कौन करेगा? ये नेदम सर्वम भी जानाति तम केन भी जानीयात, जो सब कुछ जानता है उसको हम कैसे जान सकते हैं? तो हायर लेवल पर तो वो नहीं है, लेकिन लोअर लेवल पर तो हमको जिज्ञासा करनी पड़ेगी। इसलिए यहां ब्रह्मसूत्र के इस वाक्य का जो संदर्भ है वो ब्रह्म विषयक जिज्ञासा करके आचार्य शंकर लेते हैं। और जब ब्रह्म विषयक जिज्ञासा हम करते हैं तो ब्रह्म को विषय बनाने के साथ ही विषय और विषयी इन दोनों के द्वैत की समस्या खड़ी होती है। और जहां से द्वैत की समस्या खड़ी होती है वहीं से आचार्य दर्शन में द्वैत का प्रवेश होता है, और जहां से द्वैत का प्रवेश होता है उसी द्वैत के समाधान के लिए आचार्य शंकर ने माया की अवधारणा की परिकल्पना की है। आचार्य शंकर के दर्शन में माया भावरूप होते हुए भी आचार्य शंकर उसको उस माया की स्थिति मिथ्यात्व के रूप में ही लेते हैं कि वह माया ही मिथ्या ही है। आप सब जानते हैं, कोई मैं केवल इसलिए इसकी पृष्ठभूमि दे रहा हूं क्योंकि मुझे इसको श्री अरविंद के परिप्रेक्ष्य में देखना है। आचार्य शंकर
अद्वैत वेदांत के लिए माया एक तार्किक आवश्यकता है, और वो आवश्यकता सिर्फ और सिर्फ केवल और केवल द्वैत के समाधान के लिए है। वह द्वैत जो वेदांतियों के लिए ब्रह्म और जगत के दोनों के संबंध की व्याख्या का द्वैत है, लेकिन अंततः उसकी परिसमाप्ति अपने बुद्धि के द्वैत में हो जाती है, अर्थात जो द्वैत है वो हमारे बुद्धि का द्वैत है, वस्तुतः ब्रह्म और जगत के बीच का द्वैत नहीं है, क्योंकि ज्ञान की स्थिति में जगत वैसे ही रहता है, ब्रह्म की वही स्थिति होती है, लेकिन जो ज्ञाता होता है, जिसको ज्ञान होता है, उसका परिदृश्य बदल जाता है, उसकी दृष्टि बदल जाती है। इसका मतलब जो द्वैत था वो ज्ञाता में था, द्वैत बाहर नहीं है। द्वैत का निराश भीतर से होता है, भीतर हमारे अपने द्वैत का निराश होता है, हमारे बाह्य जगत के द्वैत का निराश नहीं होता है। और शायद श्री अरविंद की भी यही अप्रोच है, लेकिन श्री अरविंद के अप्रोच में द्वैत के लिए जगत का निषेध कोई अनिवार्य नहीं है। आचार्य शंकर द्वैत के निराश के लिए जिस माया का उपयोग करते हैं, उस माया को अंततः आचार्य शंकर उससे पलायन कर जाते हैं। गोया की विवेक चूड़ामणि में वह कहते हैं कि अव्यक्त नामिनी परमेश शक्ति अनाद्य विद्या त्रिगुणात्मिका अपरा कार्यानुमेया सुधेयु माया जया जगत सर्वविदं प्रसूयते। वो अव्यक्त नामिनी परमेश शक्ति तो कह रहे हैं, लेकिन वो परमेश शक्ति को, उस परमेश शक्ति को आचार्य शंकर उसका निषेध कर देते, कहते हैं वो मिथ्या है। परमात्मा की शक्ति मिथ्या है या स्वयं परमात्मा के लिए भी एक प्रश्न चिन्ह हो सकता है। वो इसलिए भी हो सकता है क्योंकि उसकी शक्ति अगर है और उसने अगर उस मिथ्यात्व को धारण किया हुआ है तो उसको मिथ्या कैसे कहा जा सकता है, यदि उसका स्वरूप सत्य और सत्य दोनों है। सत्य का संबंध सत्ता से है, सत्य का संबंध प्रमाण से है, इसीलिए आचार्य शंकर सत्ता के संदर्भ में जब बात करते हैं तो वो त्रिकाला बाधित सत्य की बात करते हैं, और सत्य के संदर्भ में जब बात करते हैं तो वो प्रमाणों की परिधि में उसकी व्याख्या की जाती है। शेरविंद कहते हैं कि माया को इस तरह से माया का आचार्य शंकर ने प्रयोग किया जगत और ब्रह्म के द्वैत के समाप्ति के लिए, दोनों के बीच की व्याख्या के लिए और द्वैत की समाप्ति के लिए जिस माया का उपयोग आचार्य शंकर ने किया, उस माया को आचार्य शंकर ने अंततः छोड़ दिया। शेरविंद के लिए यह एक पलायनवादी दृष्टिकोण था। परमेश्वर शक्ति को स्वीकार करने में परेशानी क्या हो सकती थी आचार्य शंकर को, कार्यानुमेय उसके कार्य से उसका अनुमान होता है, इसमें भी कोई परेशानी नहीं हो सकती। जगत अगर जगत ब्रह्म का निमित्तोपादान कारण है तो उस निमित्तोपादान अगर उस वो है तो निश्चित रूप से इस जगत को सत्य मानने में परेशानी क्या हो सकती है। शेरविंद कहते हैं कि यदि हम सर्वम खलु इदम ब्रह्म इस उपनिषद वाक्य को आधार बना करके और उसके परिप्रेक्ष्य में संपूर्ण अद्वैत वेदांत को देखने की अगर हम कोशिश करें तो हम एक वाक्य में ये बात कह सकते हैं कि यदि यह जगत परमात्मा की अभिव्यक्ति है तो यह जगत असत्य नहीं हो सकता, क्योंकि सत्य की कोई भी अभिव्यक्ति असत्य नहीं हो सकती है। ये हम तर्कतः देख सकते हैं या हम तर्कतः इस बात को स्वीकार कर सकते हैं, और इसीलिए आचार्य शंकर के दर्शन की यह जो पृष्ठभूमि है, जिस पृष्ठभूमि में वह जगत का निषेध कर रहे हैं और एकमात्र ब्रह्म की सत्ता को स्वीकार कर रहे हैं, शायद श्री अरविंद के दर्शन को हम उनके दर्शन की तार्किक पृष्ठभूमि के रूप में इसको हम ले सकते हैं। हम तार्किक शब्द का प्रयोग सिर्फ हम केवल और केवल अद्वैत वेदांत की समीक्षा के संदर्भ में हम प्रयोग कर रहे हैं। पृष्ठभूमि तो अद्वैत वेदांत की और आचार्य और श्री अरविंद की दोनों की एक ही है। दोनों उपनिषद की परंपरा में है, गीता की परंपरा में है, भगवत गीता की परंपरा में है, वैदिक परंपरा में है, ये दोनों ही हैं। लेकिन जब मैं तार्किक पृष्ठभूमि की बात कर रहा हूं तो तार्किक शब्द के प्रयोग का मेरा मतलब है अद्वैत वेदांत की तार्किक समीक्षा की पृष्ठभूमि पर अद्वैत श्री अरविंद अपने दर्शन की प्रतिष्ठा कैसे कर रहे हैं, ये महत्वपूर्ण है। कि ये जो जगत है ये उस परम सत्ता की अभिव्यक्ति है। हर जैसे हर दार्शनिक के अपने चिंतन का एक फाउंडेशन, श्री अरविंद के दर्शन के चिंतन का भी एक फाउंडेशन है,
वो ये कह रहे हैं कि सत्ता जो है वो क्या है, वो श्रीमंत कह रहे हैं वो सच्चिदानंद है, वो परम सत है, और ये जो जगत है उस परम सत की ही अभिव्यक्ति है, और उसको उसकी अभिव्यक्ति के रूप में स्वीकार करना चाहिए, क्योंकि यदि उसके अलावे किसी की कोई सत्ता नहीं, यदि ब्रह्म के अलावे परम सत के अलावे किसी दूसरे की कोई सत्ता नहीं है, तो इसका मतलब है जो कुछ है वो सब ब्रह्म ही है, सर्वम खलु इदं ब्रह्म, सब कुछ ब्रह्म ही है। फिर ऐसी स्थिति में जब सब कुछ ब्रह्म ही है तो फिर इस जगत का होना भी तो ब्रह्म ही है, ये जगत भी तो ब्रह्म ही है, इसको हम मिथ्या कैसे माने। श्रीविंद इस जगत के मिथ्यात्व के संदर्भ में आचार्य शंकर की जो युक्तियां हैं उन युक्तियों की परीक्षा करते हैं, और शायद रामानुजाचार्य के बाद आचार्य श्री अरविंद एक ऐसे दार्शनिक हैं जो शंकर के मायावाद और जगत मिथ्यात्व के संदर्भ में बड़ी जबरदस्त युक्तियों का प्रतिपादन कर रहे हैं और जगत के सत्यत्व का प्रतिपादन कर रहे हैं। कह रहे हैं उपनिषद श्री अरविंद का अप्रोच है कि उपनिषदों की पृष्ठभूमि द्वैत, उपनिषदों की पृष्ठभूमि में भौतिकवाद और आध्यात्मवाद का कोई विरोध है ही नहीं, यह विरोध हमारे बुद्धि का विरोध है। हमारे बुद्धि का विरोध इसलिए कि हमारी जो बुद्धि है वो लाफ एक्सक्लूडेड मिडिल के आधार पर काम करती है, मध्यम परिहार के नियम पर काम करती है। इसके लिए या तो सत्य सत्य होगा और दूसरे या तो असत होगा, सत्य और असत के अलावे तीसरी कोई चीज हमारी बुद्धि के लिए नहीं है, इसलिए सत्ता को या तो यह सत मानती है या तो असत मानती है। मगर वस्तुतः ऐसा है क्या? या सत्ता के संदर्भ में हम सत्ता के संदर्भ में हमारे बुद्धि को इस तरह के नियम बनाने को बनाने के लिए अलाउ किसने किया? हम इन चीजों की विवक्षा करेंगे, लेकिन हम इस संदर्भ में आचार्य शंकर के इस जगत मिथ्यात्व को लेकर और एकमात्र ब्रह्म को जो आचार्य शंकर जो अरविंद के ऑब्जेक्शंस हैं उस ऑब्जेक्शन को हम देखने की कोशिश करेंगे, और यह देखने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार श्री अरविंद के दर्शन की जो परिणति है वह होती तो अद्वैतवाद में जरूर है, लेकिन वह शंकर के अद्वैतवाद की तरह ना होकर के वह समग्र अद्वैतवाद में होती है। यह समग्रता क्या है और समग्र अद्वैतवाद क्या है, इसकी चर्चा हम बाद में करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम यह देखें कि क्या जगत के मिथ्यात्व संबंधी जो युक्तियां आचार्य शंकर की हैं वो युक्तियां जगत के मिथ्यात्व को सिद्ध कर पाती हैं या नहीं कर पाती हैं, और अरविंद के दृष्टिकोण से उसकी समीक्षा क्या होती है। शबिंद कह रहे हैं कि यदि इस उपनिषद वाक्य को हम केंद्र में रखकर विचार करें कि सब कुछ ब्रह्म ही है, तो यह जगत ब्रह्म से बाह्य क्यों, यह जगत ब्रह्म से बाहर क्यों है, और दूसरी बात यह कि यदि यह ब्रह्म सत्य है, यह जगत ब्रह्म से बाह्य नहीं है, तो फिर यह मिथ्या क्यों। आर्गुमेंटेशन को हम देख रहे हैं श्री अरविंद को कि अरविंद श्री अरविंद उसी उपनिषद वाक्य को आधार बनाकर के जिस प्रकार से जगत के सत्यत्व का प्रतिपादन कर रहे हैं, उसी उपनिषद के वाक्य को आधार बनाकर के आचार्य शंकर ने अद्वैत का प्रतिपादन किया है, लेकिन अद्वैत के प्रतिपादन में आचार्य शंकर ने ब्रह्म और जगत के संदर्भों में संदर्भों की व्याख्या के लिए जगत के मिथ्यात्व को अनिवार्य माना, मगर श्री अरविंद जगत के मिथ्यात्व को अनिवार्य नहीं मानते, और वो इसलिए नहीं मान रहे हैं क्योंकि उनकी मान्यता है, कह रहे हैं कि जब उपनिषद यह कह रहा है कि सब कुछ ब्रह्म ही है, तो फिर यह जगत उस ब्रह्म से बाहर नहीं हो सकता, क्योंकि उसके बाहर की जगत उस ब्रह्म के अलावे उस परम सत्य के अलावे किसी दूसरे की कोई सत्ता ही नहीं है, अब जब किसी दूसरे की सत्ता नहीं है तो जो कुछ भी है सब कुछ ब्रह्म ही है, तो यह जगत भी ब्रह्म ही है, अर्थात यह जगत ब्रह्म से बाहर नहीं हो सकता, और यदि जगत ब्रह्म से बाहर नहीं हो सकता, उससे जगत ब्रह्म से बाहर अगर नहीं है, वाह्य नहीं है, और ब्रह्म यदि सत्य है, तो इसका मतलब है कि जगत भी मिथ्या नहीं हो सकता। शर्मिंद दूसरी बात और भी इसमें जोड़ रहे हैं, शेरविंद उपनिषद के उस वाक्य को जोड़ रहे हैं जिसमें उपनिषद कहता है कि यस्मिन् विज्ञाते सर्वं विज्ञातं भवति, उस ब्रह्म के बारे में उपनिषद वाक्य कहता है कि यस्मिन् विज्ञाते सर्वं विज्ञातं भवति, जिसके जान लेने पर सब कुछ जान लिया जाता है। तो मैं यह प्रश्न कर रहा हूं कि तो उसके जान लेने पर सब मिथ्या क्यों हो जाता है,
क्योंकि उसका स्वरूप तो सत्य का है, और सत्य को अगर हमने जान लिया तो हमारे ज्ञान का जो भी स्वरूप होना चाहिए वो सत्य होना चाहिए। लेकिन ब्रह्म को जानने के बाद ये जगत मिथ्या क्यों हो जाता है? शेरविंद कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता। और तुलसीदास की चौपाई भी मैं अगर कोट करके कहूं तो तुलसीदास भी इस बात को कह रहे हैं, सो जानव जेहि देह जनाई जानत तुम्हई तुम्हई हो जाए। मिथ्या कैसे हो सकता है? तो शेरविंद इस बात को कह रहे हैं कि जब उपनिषद यह कह रहा है कि जिसके जानने के बाद सब कुछ हमारे लिए सत्य हो जाता है, हमारे लिए ज्ञेय हो जाता है, तो उस ब्रह्म को जानने के बाद हमारे लिए यह जगत मिथ्या और दुर्बोध क्यों हो जाता है? शेरविंद कह रहे कि नहीं हो सकता। इसलिए जगत मिथ्या इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि उसके जान लेने के बाद यह जो जगत है वह जगत भी सत्य ही होगा, और इसलिए सत्य होगा क्योंकि वह सत्य की अभिव्यक्ति है। तो ये जो जगत है वो जगत परमात्मा की परम सत्य की चूंकि अभिव्यक्ति है, और वो अभिव्यक्ति होने के नाते जिस रूप में भी है वो उस रूप में वो सत्य है। एक बात मैं स्पष्ट आपसे कह दूं, ये परेशानी सिर्फ इसलिए आ रही है कि आचार्य शंकर अद्वैत वेदांत के ब्रह्म को निष्क्रिय निराकार निर्गुण इत्यादि मान रहे हैं। वहां ब्रह्म में सक्रियता का कोई प्रवेश नहीं है, ब्रह्म किसी भी प्रकार से सक्रिय नहीं है। लेकिन चूंकि श्री अरविंद तंत्र से भी प्रभावित हैं, इसलिए तंत्र की परंपरा से प्रभावित होकर श्री अरविंद अद्वैत वेदांत में सक्रियता और निष्क्रियता इन दोनों ही स्थितियों को स्वीकार कर रहे हैं। श्री अरविंद कह रहे हैं कि वो जो परम सत्य है उसमें उसकी दो अवस्थाएं हैं, एक अवस्था उसकी आत्मसंवित की अवस्था है और दूसरी अवस्था उसकी आत्म प्रक्षेपण की अवस्था है। आत्मसंबित की अवस्था में वो निष्क्रिय है, उसमें कोई क्रिया नहीं है। क्रिया नहीं है कहने का मतलब यह नहीं है कि उसमें क्रिया नहीं है, क्रिया नहीं कहने का मतलब सिर्फ यह है कि हमारे सोचने की दृष्टिकोण से यह वह अवस्था है जिस अवस्था में वह एकदम कूटस्थ की तरह है। लेकिन एक दूसरी अवस्था उसकी वह है जिसमें वह चैतन्य है, जिसमें क्रिया भी है। इन दोनों ही अवस्थाओं में किसी भी प्रकार का कोई भेद नहीं है। शेरविंद कह रहे हैं कि सक्रियता और निष्क्रियता में कोई भेद नहीं है, आत्मसंवित की अवस्था में और आत्म प्रक्षेपण की अवस्था में कोई भेद नहीं है। इसलिए भेद नहीं है क्योंकि वह उस एक ही परम सत्ता की दो अवस्थाएं हैं, उस एक ही परम चेतना की दो अवस्थाएं हैं। एक अवस्था में वह चेतना निष्क्रिय है और दूसरी अवस्था में वह चेतना सक्रिय है। तो ये चेतना की दो अवस्थाएं हैं और एक ही चेतना की दो अवस्थाएं होने के नाते ये विरोधी नहीं हो सकती। और शेरविंद कहते हैं कि भौतिक जगत में भी इसका हमको उदाहरण मिलता है, और वो उदाहरण है समुद्र। समुद्र अपने उत्तल पर तरंगों की सचलता को फेंकता है, लेकिन अपने भीतर वह पूरी तरह से शांत और गंभीर है। ये सक्रियता और निष्क्रियता, ऊपर की चंचलता और शांत गंभीरता, ये दोनों ही उसी एक उस समुद्र की ही दो अवस्थाएं हैं। ये जो विरोध है वो विरोध हमारे बुद्धि का विरोध है। तो श्री अरविंद चूंकि तंत्र से प्रभावित हैं, इसलिए ब्रह्म में जिस प्रकार की क्रियाशीलता को, जिस शक्ति को स्वीकार कर रहे हैं, ब्रह्म में शक्ति को स्वीकार करें या यूं कह लीजिए कि वह जो जिस ब्रह्म का स्वरूप वह सच्चिदानंद के रूप में निर्धारित कर रहे हैं, लेकर चल रहे हैं, वो या कि आचार्य शंकर भी कह रहे हैं कि वो सच्चिदानंद है, श्री अरविंद भी कह रहे हैं कि वो सच्चिदानंद है, लेकिन आचार्य शंकर की सच्चिदानंद की व्याख्या दूसरी है और श्री अरविंद की सच्चिदानंद की व्याख्या दूसरी है। आचार्य शंकर के लिए सत्य चित और आनंद की व्याख्या है सत, जो असत नहीं है, जो असत से भिन्न है, चित जो जड़ से भिन्न है, और आनंद जो दुख से भिन्न है। शेरविंद कहते हैं कि सत वह है, असत वह है, असत सत का ही एक रूप है। जो जड़ है वह चित, जो जड़ है वह चेतन का ही एक रूप है। जिसको हम दुख कहते हैं वह आनंद का ही एक रूप है। ये हमारी चेतना की विविध अवस्थाएं हैं, और इन विविध अवस्थाएं ये एक दूसरे की विरोधी नहीं हो सकती है। यह अलग बात है कि हम जिसको दुख समझ रहे हैं वह दुख, कोई अनिवार्य नहीं कि वह दुख जो है वो हम जो हमारा दुख है वह दुख दूसरे का भी दुख हो। ये सब सापेक्ष, इसके लिए कोई एब्सोल्यूट हम वो नहीं बना सकते।
आधार बना करके श्री रविंद तंत्र से प्रभावित होकर और सच्चिदानंद में सक्रियता को स्वीकार करके जब व्याख्या कर रहे हैं, तो आचार्य शंकर के जगत मिथ्यात्व की व्याख्या में आचार्य शंकर के जगत मिथ्यात्व की अवधारणा बदल जाती है और वहां जगत सत्यत्व का प्रतिपादन हो जाता है। और शेरविंद कह रहे हैं कि सर्वम खलिदम ब्रह्म के सब कुछ या ब्रह्म ही है, अर्थात चेतन भी है और जड़ भी है। चेतन और जड़ ये दोनों एक दूसरे के विरोधी नहीं है, और अपितु उस ब्रह्म में ये दोनों के दोनों उसके अपने ही स्वरूप है। इसीलिए श्री अरविंद के दर्शन को हम लोग ऑल इंक्लूसिव होल कहते हैं। ऑल इंक्लूसिव होल का मतलब है सब कुछ उसके भीतर समाहित है, कुछ भी उसके बाहर नहीं है। हमारी बुद्धि के तांग हम चाहे हमारी बुद्धि जिनको विरोधी रूप में देखती है, वो सारी की सारी चीजें उसी में है। हमारे लिए विरोधों का संबंध में मुश्किल, हमारे लिए विरोधों का संबंध में मुश्किल है, लेकिन श्री अरविंद के दर्शन में जो विरोध हैं, चूंकि स्वयं उसके ही अपने विरोध हैं और उन विरोधों वो अपने ही उसके विरोध हैं, इसलिए विरोध से इसके ये विरोध श्री अरविंद के दर्शन में कहीं उसके परम सत्ता के स्वरूप को प्रभावित नहीं करते। हम चर्चा इसकी जब आएगी तो मैं करूंगा। मैं उन तर्कों पर मैं आ रहा हूं जिसमें श्री अरविंद जगत के मिथ्यात्व का प्रतिपादन, जगत के सत्यत्व का प्रतिपादन कहते हैं। कहते हैं सर्वम खविदम ब्रह्म यदि सत्य है, तो इसका मतलब है कि जगत उससे बाहर नहीं है, और जगत उससे बाहर अगर नहीं है और ब्रह्म सत्य है, तो इसका मतलब कि जगत भी सत्य है। इसमें कहीं कोई तार्किक रूप से इसकी प्रतिष्ठा हो रही है, इसलिए जगत का मिथ्यात्व नहीं है, जगत सत्य है। आचार्य शंकर ने जगत को मिथ्या घोषित करने के लिए तीन खास तौर से, आचार्य शंकर को मैं ना कहूं बल्कि पूरी अद्वैत परंपरा को मैं लेके कहूं, बार बार आचार्य शंकर कहने से थोड़ी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि अद्वैत वेदांत का विकास कई रूपों में हुआ भी है, अभी बाद में शंकरोत्तर अद्वैत वेदांत में अलग अलग ढंग से, मैं अद्वैत वेदांत कहूं तो ज्यादा अच्छा हो। लेकिन शंकराचार्य ने खास तौर से तीन चीजों को आधार बनाकर जगत के मिथ्यात्व का प्रतिपादन किया है। एक उदाहरण उन्होंने स्वप्न का लिया है, जिसके आधार पर कहते हैं कि यह जगत मिथ्या है। दूसरा आधार श्री अरविंद ने परिवर्तन को लिया है, कि जो चीजें परिवर्तनशील हैं वो मिथ्या है, स्वप्न की चीजें मिथ्या हैं, स्वाप्निक जगत मिथ्या है, जिसमें भी परिवर्तन है वो मिथ्या है। और तीसरा उदाहरण उन्होंने मानसिक भ्रम का भी लिया है, अपभ्रम का उदाहरण लिया है, जैसे रज्जु सर्प वगैरह की बात हम लोग करते हैं। हम इन तीनों की चर्चा कर रहे हैं आपसे, किस प्रकार से अद्वैत वेदांत की समीक्षा, अद्वैत वेदांत की समीक्षा श्री अरविंद के दर्शन की तार्किक पृष्ठभूमि बन रही है, हमने ये देखने का मैं प्रयास कर रहा हूं। कहीं कुछ अगर गलती होगी तो प्रोफेसर सिन्हा साहब क्षमा करेंगे हमको और आप लोग। स्वप्न के उदाहरण को जब हम लेते हैं, संक्षेप कर दीजिएगा जी सर, संक्षेप कर देंगे और कोई बात। ओ, मैं संक्षेप करता हूं सर। आनंद जी एक्चुअली हमारे लिए समय कुछ निर्धारित नहीं कि 2 बजे तक का समय दे दिए, तो मुझे लगा कि मामला फ्री है थोड़ा, लेकिन मैं सर संक्षेप मैं करता हूं। सबसे पहले स्वप्न का उदाहरण ले, आचार्य शंकर कहते हैं कि स्वप्न जगत का बाध जागृत से हो जाता है, स्वप्न का बाध जागृत अवस्था से हो जाता है, इसलिए स्वप्न मिथ्या है। श्री अरविंद इस पर प्रश्न खड़ा करते हैं। श्री अरविंद कहते हैं कि स्वप्न जगत का बाध अगर जागृत से हो जाता है तो इस कारण तो स्वप्न मिथ्या नहीं हो जाता, इसलिए क्योंकि यह भी तो हो सकता है कि एक ही चेतना की दो अवस्थाएं हों, एक अवस्था हमारी चेतना की जागृत अवस्था है और दूसरी हमारी चेतना की स्वाप्निक अवस्था है, तो यदि हम किसी चेतना की एक अवस्था से दूसरी अवस्था में वापस आ जाएं, तो इसका क्या मतलब है कि उस चेतना की अवस्था के जो हमारे अनुभव हैं वो मिथ्या हो जाएंगे। शर्मिंद कहते हैं कि इस प्रकार से हमारे अगर हम स्वाप्निक जगत की चेतना से अगर हम अपने व्यावहारिक जगत की चेतना में अगर हम जागृत की चेतना में वापस आ जाते हैं, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि हमारे स्वाप्निक जगत के अनुभव मिथ्या हो जाएं। शर्मिंद कह रहे हैं कि
चेतना की, कह रहे हैं कि गौड़पाद ने भी तो आत्मा की या चेतना की जागृत स्वप्न सुषुप्ति और तुरीय इन चारों ही अवस्थाओं को स्वीकार किया था। यह अलग बात है कि मिथ्यात्व का प्रतिपादन उन्होंने किया, लेकिन सामान्य अनुभव में भी हम इस बात को देखते हैं कि अगर हम चेतना की किसी एक अवस्था में हो और जब हम वहां से वापस आ जाते हैं और उस अवस्था का बाध हो जाता है, तो पहली अवस्था का हमारा अनुभव असत्य तो नहीं हो जाता। तो यदि हम जागतिक चेतना से अगर हम पारमार्थिक चेतना की ओर चले जाएं, और अगर पारमार्थिक अगर हमारी चेतना जो हमारी व्यावहारिक सत्ता से अगर हम पारमार्थिक सत्ता में चले जाएं, तो सिर्फ इस आधार पर कि पारमार्थिक सत्ता से जागतिक सत्ता का बाध हो जाता है, क्या हमारे जागतिक अनुभव मिथ्या हो जाएंगे? अगर हमारे जागतिक अनुभव मिथ्या नहीं होते हैं, तो इसका मतलब है कि उस अवस्था का भी अपना एक सत्यत्व है। शर्मिंद कहते हैं कि इनमें से प्रत्येक अवस्थाओं की अपनी यथार्थताएं हैं। स्वप्न जगत की अपनी यथार्थता है, जागृत जगत की अपनी यथार्थता है। दूसरी बात यह है कि अगर हम स्वप्न का विश्लेषण करें, तो स्वप्न के जो विषय हमारे होते हैं वो सारे विषय तो जागृत के ही होते हैं। कोई ऐसा विषय स्वप्न में नहीं होता जो जागृत में, जो जो, जो स्वप्न का विषय जो जागृत का विषय ना हो। हाँ, यह जरूर है कि जहां जागृत विषय जागृत के विषयों में संबद्धता पाई जाती है, वहां स्वप्न के विषयों में संबद्धता नहीं पाई जाती। जहां जागृत के विषयों में एक सामान्य नियम दिखाई देता है हमको, वहां स्वप्न के संदर्भ में वो सामान्य नियम नहीं दिखाई देता। लेकिन केवल इस आधार पर तो हम ये नहीं कह सकते कि स्वप्न के अनुभव हमारे मिथ्या है। इसलिए शेरविंद कहते हैं कि स्वप्न के आधार पर, कि चूंकि स्वप्न का बाध जागृत से हो जाता है, उसी प्रकार से यह जो जगत है, ये एक प्रकार से यह स्वप्न है, और इस स्वप्न का बाध हमारा हो जाता है जागृत अवस्था में जब हमको ज्ञान हो जाए। दूसरे शब्दों में मैं कहूं तो स्वप्न का बाध जब व्यवहार से हो जाता है, और व्यवहार का जब हमारे प्रातिभाषिक सत्ता का बाध हो जाता है जब हमारी व्यावहारिक सत्ता से, और व्यावहारिक सत्ता का बाध जब पारमार्थिक सत्ता से हो जाता है, तो ये दोनों ही की दोनों सत्ताएं मिथ्या हो जाती है। शेरविन कहते हैं मिथ्या नहीं हो जाती है, बाध होने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि हम एक अवस्था से दूसरी अवस्था में चले गए, हमारे अनुभव वैसे ही हमारे पास है। तो शेरविंद कहते हैं कि एक अवस्था से दूसरी अवस्था में चले जाने मात्र से पहली अवस्था जो उसके पूर्व की जो अवस्था है वो मिथ्या हो जाए। शेरविंद कहते हैं ऐसा घोषित करने का हमारे पास कोई तार्किक आधार नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि ये चेतना की विविध अवस्थाएं हैं। हमारी चेतना एक अवस्था में, हमारी चेतना जागृत विषयों का अनुभव करती है, दूसरे में वह स्वाप्निक विषयों का अध्ययन करती है, तीसरे अवस्था में यह भी हो सकता है कि वह जागृत स्वाप्निक से अतिरिक्त अन्य विषयों का भी अध्ययन करे, अन्य विषयों का भी वो बोध करे। तो ये चेतना की विविध अवस्थाएं हैं, और इन अवस्थाओं में किसी भी अवस्था को हम मिथ्या नहीं कह सकते। हाँ, अवस्था भेद हम जरूर कह सकते हैं कि इन चेतना के अनुभव में, हमारे अनुभव में अवस्था भेद हो सकता है, लेकिन हमारा अनुभव मिथ्या है ऐसा हम नहीं कह सकते। क्योंकि अगर हमने अपने अनुभव को मिथ्या कह दिया, तो फिर हमारे लिए बहुत सारी परेशानियां होगी। क्योंकि यदि मनुष्य क्या, अगर हमारे लिए हमारे अनुभव, अगर हमारे लिए, अगर हमारे जागतिक अनुभव अगर हमारे लिए मिथ्या हैं, तो हमारे लिए हमारे आध्यात्मिक अनुभव भी मिथ्या हो सकते हैं। क्योंकि इस निषेध की प्रक्रिया कहीं नहीं रुकेगी, यह प्रश्न हमेशा उसके संदर्भ में खड़ा होगा। इसलिए शेरविंद इस आधार पर, स्वप्न के आधार पर जो उदाहरण दे रहे हैं शेरविंद के, उस उदाहरण से शेरविंद कहते हैं उसे वो सहमत नहीं है। दूसरा उदाहरण परिवर्तन का मैं ले रहा हूं, अधिक इस पे बात नहीं कर रहा हूं, सिन्हा साहब के कारण मैं थोड़ा संक्षेप कर रहा हूं। दूसरा उदाहरण परिवर्तन का ले, जो चीज परिवर्तनशील है उसको हम नहीं मानते। वो क्यों नहीं मानते? उसकी सत्ता नहीं मानते, इसलिए कि हमने ये परिभाषा बना रखी है त्रिकालावाधितम सत्य, जो तीनों काल में अबाधित है उसी की सत्ता है। ये काल का विभाजन हमने किसने किसने किया? यह काल जो अविभाज्य है उसमें सत्ता का विभाजन किसने किया? सत्ता स्वयं तो विभाज्य है नहीं, यह तो हमारी बुद्धि ने किया। शेरविंद यह कह रहे हैं कि स्वप्नकालिक एवं नित्य का, कालगत और काल रहित का भेद यह किसने बनाया है? क्या यह सत्ता में भेद है कि यह सत्ता इस काल में है
इस सत्ता एक 27 काल में। श्री अरविंद कहते हैं कि सत्ता तो काल सापेक्ष और काल निरपेक्ष दोनों स्वरूप उसका है, और श्री अरविंद कहते हैं कि जो काल निरपेक्ष है वही काल सापेक्ष भी हो सकता है, जो काल निरपेक्ष नहीं होगा वो काल सापेक्ष नहीं हो सकता। इसलिए श्री अरविंद कह रहे हैं कि ये जो विभाजन है, ये विभाजन श्री अरविंद कह रहे हैं कि परिवर्तनशीलता के आधार पर हम जगत का निषेध कर दें कि जगत परिवर्तित हो गया, इसका स्वरूप परिवर्तित हो गया। इस आधार पर अगर हम जिस जगत का निषेध करते हैं तो ये परिवर्तन, इस प्रकार का निषेध, इससे जगत का निषेध नहीं होता, क्योंकि ये विभाजन हमारे बुद्धि का बनाया हुआ विभाजन है। वस्तुतः परम सत्ता में इस प्रकार का कोई विभाजन होता ही नहीं है। जो परिवर्तन, जो जिसको हम जो हमें जो जो परिवर्तन दिखाई देता है, उस परिवर्तन में भी एक अपरिवर्तनशील तत्व है। आचार्य शंकर भी स्वीकार करते हैं कि विविध अवस्थाओं में चेतना की जो जो जागृत स्वप्न सुषुप्ति और तुरीय अवस्था है, इन जागृत स्वप्न सुषुप्त तुरीय अवस्थाओं में एक चेतना है जो शाश्वत रूप से नित्य रूप से उसमें है। तो वैसी स्थिति में अगर वो शाश्वत रूप से अगर है तो हमें स्वीकार करना पड़ेगा कि वह चेतना, चेतना की शाश्वतता वहां है। जो परिवर्तन हो रहा है वह बाह्य परिवर्तन है, यह आंतरिक परिवर्तन नहीं है। और शेरविंद कहते हैं कि इसके लिए सबसे बढ़िया जो उदाहरण आचार्य शंकर ने देने की कोशिश किया था मिट्टी के संदर्भ में और जगत को लेकर के, उन्होंने जो उदाहरण दिया कि जगत को कहा कि यह तो केवल नाम रूपात्मक है, वाचारंभो विकारो नामधेयम है यह जगत, मृतिके वो सत्यम, केवल मिट्टी ही सत्य है। इस उदाहरण को शेरविंद ने बहुत गंभीरता से लिया और बड़े कायदे से उन्होंने रखा, और शेरविंद ने कहा कि इस उदाहरण से जगत का मिथ्यात्व तो नहीं, इससे तो जगत का सत्यत्व ही सिद्ध होता है। शेरविंद कहते हैं कि मिट्टी के बने हुए बर्तन जब समाप्त हो जाते हैं, वस्तुतः मिट्टी के बने हुए बर्तन जो होते हैं जब वो समाप्त हो जाते हैं तो वो सारी की सारी चीजें मिथ्या हो जाती हैं, केवल मिट्टी ही सत्य है, केवल मिट्टी सत्य है, उससे बने हुए जो कुछ हैं वो सब मिथ्या हो जाते हैं जब वो समाप्त हो जाते हैं। श्री अरविंद कहते हैं कि यह तो, यह युक्ति तो जगत के प्रतिपादन में, जगत के सत्यत्व के प्रतिपादन में इसका प्रयोग हो सकता है। श्री अरविंद कह रहे हैं कि यदि सारे बर्तन अगर मिट्टी के ही बने हुए हैं तो इसका सीधा मतलब यह है कि मिट्टी की सत्यता उन बर्तनों में है, चाहे वो बर्तन रहे तब और चाहे वो बर्तन न रहे तब, सत्यता तो मिट्टी की है। लेकिन अगर वो नहीं है तो इस आधार पर तो हम ये नहीं कह सकते कि वो सत्य है। श्री अरविंद कहते हैं कि घट घड़ा चूंकि मिट्टी से ही वो बना है इसलिए वो यथार्थ है। यदि मिट्टी यथार्थ है और उसी मिट्टी से घड़ा बना हुआ है तो वो घड़ा भी यथार्थ है, घड़ा समाप्त हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। उसी प्रकार से यदि सब कुछ ब्रह्म ही है और यह उस जह ब्रह्म वह जगत उस ब्रह्म की अभिव्यक्ति है, मैनिफेस्टेशन है उसका, तो इसका मतलब है कि यह जगत है तो भी सत्य है और नहीं है तो भी सत्य है। यह है और नहीं होने का जो यह प्रश्न है, यह वस्तुतः ये सत्ता के हम है और नहीं होने का जो प्रयोग है वो हमारी बुद्धि का बुद्धि हमारी बुद्धि इसको सत्ता के होने और नहीं होने के संदर्भ में देखी है। वास्तविकता या नहीं है, नहीं होने का मतलब त्रैकालिक अभाव नहीं, होने का मतलब त्रैकालिक भाव नहीं। शेरविंद होने कहते हैं कि नहीं होने और होने का मतलब व्यक्त से अव्यक्त अवस्था में जाना, नहीं होना माने अव्यक्त अवस्था में होना, होना माने व्यक्त अवस्था में होना। मिट्टी जिसमें कि घट था उसकी व्यक्त अवस्था थी, व्यक्त हो गया, तो शेरविंद कह रहे हैं कि अव्यक्त अवस्था में वह ब्रह्म जो आत्मसंबित की अवस्था में है, जब वह व्यक्त हो रहा है और आत्म प्रक्षेपण की अवस्था में आ रहा है तो यह चूंकि उसी की आत्मसंबित और आत्म प्रक्षेपण की अवस्थाएं हैं, व्यक्त से अव्यक्त से व्यक्त की अवस्थाएं हैं, तो इन अवस्थाओं में विरोध कैसा। तो शेरविंद कहते हैं कि वस्तुतः जगत का ये जो परिवर्तन है, इस परिवर्तन के आधार पर, इस आधार पर, इस युक्ति के आधार पर भी हम जगत का मिथ्यात्व घोषित इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि अव्यक्त जो चीज नहीं है, जो तीनों कालों में नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसका आत्यंतिक अभाव है, इसका मतलब यह है कि वह अव्यक्त है, फिर वह व्यक्त हो जाएगी। क्योंकि परम सत्ता, जो परम सत्ता है, जो परम सत्ता है वो स्वतंत्र है और उसकी वह जगत की अभिव्यक्ति के लिए स्वतंत्र है, वो कंडीशनड नहीं है।
उसकी स्वतंत्रता कंडीशनड नहीं है। हमारा दुर्भाग्य यह है कि हम जब स्वतंत्रता का प्रयोग करते हैं परम सत्ता के लिए, तो हम ये मान सकते हैं कि परतंत्रता स्वतंत्रता का विरोधी है। शेरविंद कहते हैं कि परतंत्रता स्वतंत्रता का विरोधी नहीं है। शेरविंद कह रहे हैं कि वह स्वतंत्र कैसा है जो स्वतंत्र और परतंत्र दोनों होने के लिए स्वतंत्र न हो। अगर स्वतंत्रता केवल स्वतंत्र होने की स्वतंत्रता है और परतंत्र होने की स्वतंत्रता नहीं है, तो वह स्वतंत्रता भी स्वतंत्रता नहीं है। तो श्री रविंद कह रहे हैं कि वह अव्यक्त कैसा जिसमें व्यक्त होने की स्वतंत्रता न हो, और वह व्यक्त कैसा जो अपने अव्यक्त रूप में जाने के लिए स्वतंत्र न हो। इसलिए व्यक्त होना और अव्यक्त होना, ये जगत का व्यक्त होना और जगत का अव्यक्त होना, ये परम शक्ति की परम सत्ता की अभिव्यक्ति की दो अवस्थाएं हैं। और चूंकि परम सत्ता सत है, इसलिए ये दोनों अवस्थाएं भी सत हैं। एतदर्थ यह जगत सत्य है, यह मिथ्या नहीं है। तीसरी बात भ्रम की स्थिति है। और भ्रम में हम जानते हैं कि भ्रम हम लोगों का जो भ्रम है वो दो प्रकार का भ्रम है, जिसमें एक तो हम लोग चाक्षुष भ्रम कहते हैं और दूसरा हम लोग मानसिक भ्रम कहते हैं, जिसके लिए उदाहरण हम लोग चाक्षुष भ्रम में सर्प और रज्जू का लेते हैं और मानसिक में हम लोग सीपी और चांदी का लेते हैं भ्रम। शेरविंद कह रहे हैं कि इसकी बड़ी गहराई से वो समीक्षा कर रहे हैं। शेरविंद कह रहे हैं कि भ्रम का मतलब क्या होता है। भ्रम का मतलब है किसी यथार्थ वस्तु पर अयथार्थ वस्तु का आरोपण। जगत ब्रह्म पर आरोपित है, जगत अयथार्थ है, मिथ्या है, हम ब्रह्म पर उसका आरोपण करते हैं। अयथार्थ का यथार्थ पर आरोपण, यही हमारा भ्रम है। और जब हम यह आरोपण कर लेते हैं तो फिर हम उसको जगत के कारण के रूप में और इन सारी चीजों के रूप में उसको हम देखने लगते हैं, और फिर यह माया का सारा संसार जो है वो हमारा उस माया से उद्भूत दिखाई देने लगता है। तो अयथार्थ का यथार्थ पर आरोपण ही ये भ्रम है। शेरविंद कहते हैं कि हम उदाहरण में देखें रज्जू और सर्प में अयथार्थ क्या है, और अगर कोई अयथार्थ है तो क्या उस अयथार्थ की स्थिति वही है जो जगत की है। शेरविंद कह रहे हैं कि रज्जु और सर्प में, रज्जु और सर्प ये दोनों की अपनी दो स्वतंत्र अवस्थाएं हैं, दो स्वतंत्र सत्ताएं हैं। जब हमें सर्प का ज्ञान होता है, जब हमें यह ज्ञान होता है रज्जु के रूप में, तो सर्प अपसरित हो जाता है, सर्प का ज्ञान सर्प का भ्रम खत्म हो जाता है। तो सर्प का भ्रम जब समाप्त हो जाता है तो क्या सर्प समाप्त हो जाता है या रहता है। शेरविंद कह रहे हैं कि रज्जु और सर्प के भ्रम के उदाहरण से हम जगत के मिथ्यात्व का प्रतिपादन इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि रज्जु और सर्प इन दोनों की अपनी एक अवस्था है, दोनों का की अपनी एक सत्ता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन दोनों में एक रूपता है। भ्रम हमको ऐसे जगह हो ही नहीं सकता जहां दो चीजें एक दूसरे के सर्वथा विरुद्ध हों। भ्रम में भ्रमगत जो वस्तुएं होती हैं, 36 का आंकड़ा जिनमें है वो भ्रम नहीं हो सकता, वही हो सकता है जहां 63 हो। कुछ साम्यता भ्रम के भ्रमगत पदार्थ में और जिस पदार्थ का भ्रम हो रहा है दोनों में कुछ साम्यता होनी चाहिए। अगर साम्यता नहीं होगी तो भ्रम नहीं होगा। अगर जगत मिथ्या है और ब्रह्म सत्य है तो फिर भ्रम होने का कोई नहीं पैदा होना चाहिए, तब फिर हमें भ्रम क्यों होगा। शेरविंद कहते हैं कि भ्रम इसीलिए हमको होता है क्योंकि दोनों में कुछ ना कुछ साम्यता है। आचार्य शंकर जब जगत की व्यावहारिक सत्ता को स्वीकार कर रहे हैं तो चाहे जितनी भी सत्यता उस जगत में हो, न पारमार्थिक के बराबर हो, जितनी भी सत्यता उस जगत में है, आखिर वह सत्यता उस सत्यता का उस परम सत्य की सत्यता के साथ कहीं ना कहीं कोई तालमेल तो है ना, इसीलिए तो भ्रम है। आचार्य शंकर जब विवेक चूड़ामणि में अव्यक्त नामिनी परमेश्वर शक्ति कह रहे हैं, जब अव्यक्त शब्द का प्रयोग जो है वो माया के लिए भी कर रहे हैं, ब्रह्म के लिए भी कर रहे हैं, अनिर्वचनीय माया के लिए भी कर रहे हैं, ब्रह्म के लिए भी कर रहे हैं,
तो कहीं ना कहीं से दोनों की अनिर्वचनीयता में कुछ साम्यता भी है और दोनों की अनिर्वचनीयता में कुछ विषमता भी है। अनादि विद्या की बात जब कर रहे हैं, जब अनादि की बात कर रहे हैं तो माया भी अनादि है और अद्वैत वेदांत का ब्रह्म भी अनादि है, दोनों दोनों अनादि है, लेकिन दोनों को अनादित्व में भी कहीं ना कहीं से साम्यता भी है और भेद भी है। तो श्री अरविंद कह रहे हैं कि हमें कहीं ऐसे जगह भ्रम हो ही नहीं सकता जहां दोनों वस्तुएं सर्वथा एक दूसरे के विरुद्ध हों। भ्रम वही होता है जहां दोनों वस्तुओं में कहीं ना कहीं कुछ न कुछ साम्यता हो। रस्सी और सर्प में भ्रम इसीलिए होता है क्योंकि कुछ रस्सी के कुछ गुण और सर्प के कुछ गुण इन दोनों में साम्यता है। और भ्रम का जब निवारण होता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि रस्सी समाप्त हो जाती, कि सर्प समाप्त, सर्प की सत्ता ही समाप्त हो जाती है। हमारे मस्तिष्क में रस्सी और सर्प के बारे में जो भ्रम है वो भ्रम दूर होता है। शर्मिंद कहते हैं कि अगर सत्ता नहीं होती तो हमारे भीतर सर्प का रस्सी में भ्रम होता है तो जो क्रिया प्रतिक्रिया हमारे भीतर होती है वो यथार्थ सर्प की प्रतिक्रिया होती है और यथार्थ सर्प की प्रतिक्रिया नहीं होती। जल्दी से जाओ, लाठी ले आओ, सर्प है, मारो पीटो, ये जो हर्ट बीटिंग बढ़ जाना, ये सब सारी क्रियाएं भ्रम में नहीं होती हैं, ये सारी क्रियाएं यथार्थ मानकर होती हैं। अर्थात जो भ्रमगत वस्तु है जब हम उसको यथार्थ मानते हैं तब ये सारी क्रियाएं होती हैं। इसका सीधा मतलब यह है कि अगर क्रिया हो रही है तो कहीं ना कहीं से उस क्रियाकारित्व के कारण इस क्रिया का जो आधार है उस आधार में कोई ना कोई सत्यता है। अगर रस्सी में सर्प का भ्रम हो रहा है तो निश्चित रूप से सर्प रस्सी में भ्रम उत्पन्न करने का सामर्थ्य भले ही हमारी स्मृति में हो लेकिन स्मृति तो वह सर्व की ही है। शेरविंद कह रहे हैं कि इस दृष्टि से अगर हम देखें तो हमें जगत का मिथ्यात्व इस उदाहरण से सिद्ध ही नहीं होता, रस्सी और सर्व के उदाहरण से इसलिए नहीं सिद्ध होता क्योंकि जगत क्या है? जगत केवल नाम और रूप है, नाम रूपात्मक है। माने जगत का जो हमको जगत की जो स्थिति है वह केवल नाम रूपात्मक है, वह जगत का ऐसा स्वरूप नहीं है जो सर्प का स्वरूप हो। केवल नाम और रूप है वो, उसका सर्प का स्वरूप नहीं है। अगर सर्प का स्वरूप नहीं है तो सर्प से उसका तादात्म्य, सर्प का इस उदाहरण में हम उसको सर्प मान कैसे ने? या ब्रह्म और जगत के बीच, ब्रह्म और जगत के बीच जो जो, जो रज्जु और सर्व के बीच जो भ्रम हो रहा है वह ब्रह्म और ब्रह्म और जगत के बीच के भ्रम को हम उसकी व्याख्या के हम कर ही नहीं सकते क्योंकि सामान्य भ्रम में हमें ऐसे पदार्थ का भ्रम नहीं होता जो सत, जो असत है, सर्वथा असत है, उसकी कहीं ना कहीं कोई ना कोई सत्ता है इसीलिए भ्रम हो रहा है। और शेरविंद कहते हैं कि वो सत्ता उसकी वहीं से आ रही है जहां से उसकी अभिव्यक्ति है। तो शेरविंद कह रहे हैं कि अगर जगत के बारे में हमको भ्रम हो रहा है तो निश्चित रूप से वह उसके वो जो भ्रम हो रहा है और उस भ्रम के भ्रम जिसकी भ्रम की जो सत्ता है वो सत्ता भी कहीं ना कहीं से वहीं से आ रही है जहां से इसकी अभिव्यक्ति है, तो हम उसको मिथ्या नहीं कह सकते। शेरविंद कह रहे हैं ये जो उपमा जो दी गई है रज्जु और सर्प के माध्यम से और जगत और ब्रह्म के जगत के संदर्भों के, ये उपमा सटीक नहीं बैठती है। इसलिए सटीक नहीं बैठती है क्योंकि दोनों उपमाओं में साम्यता नहीं है और इस आधार पर जगत का मिथ्यात्व नहीं सिद्ध किया जा सकता। शेरविंद कह रहे हैं कि भ्रम में होता क्या, कि वास्तविकता क्या है? वास्तविकता यह है कि ये सारे के सारे जो हमारे भ्रम हैं वो किसी न किसी अज्ञान के परिणाम है, लेकिन अज्ञान का स्वरूप दूसरा है। शेरविंद कहने कि ये सारे के सारे भ्रम जो हमारे ये हैं ये सब हमारे अज्ञान के परिणाम है। ये अज्ञान करता क्या है? ये अज्ञान ज्ञान से सामग्री लेकर मिथ्या रचना करता है, वह उन्हें गलत ढंग से संयुक्त करता है। अज्ञान को जितनी सारी सामग्री मिलती है वह सब ज्ञान से मिलती है। हमारे लिए ज्ञान की जो सामग्री है वही हमारे लिए अज्ञान की भी सामग्री है, लेकिन अज्ञान करता क्या है कि अज्ञान ज्ञान से ही सामग्री लेता है, फिर उस सामग्री को अपने ढंग से एक दूसरे के साथ संयुक्त करता है और एक दूसरे रूप में वह प्रस्तुत करता है।
अतः भ्रम में जो पदार्थ संयुक्त होते हैं वे मिथ्या नहीं है। मिथ्या इसलिए नहीं कि वही पदार्थ ज्ञान के भी पदार्थ हैं और वही पदार्थ अज्ञान के भी पदार्थ हैं, इसलिए वो मिथ्या नहीं है। मिथ्या क्या है? उन दोनों का संयोग। इसलिए न तो रज्जु मिथ्या है न तो सर्प मिथ्या है, बल्कि रज्जु और सर्प इन दोनों का संयोग मिथ्या है। अगर अद्वैत वेदांती कहता है कि नहीं इतना ही नहीं है, उस भ्रम में केवल इतना ही नहीं है कि स्मृति मात्र के कारण ऐसा होता है, बल्कि एक नई संरचना भी वहां होती है, इस कारण हमको भ्रम होता है, एक नई संरचना भी हो जाती है उस स्थिति में। चेयरविंद कहते हैं कि हमारा मन किसी ऐसे विषय से कोई संरचना नहीं कर सकता जिस विषय का अस्तित्व ही ना हो। अनस्तित्व से हमारा मन किसी विषय की संरचना कैसे कर सकता है? जिसका कोई अस्तित्व ही ना हो, जो हमारी कल्पना में ना हो, जिसका कोई अस्तित्व ही ना हो, उससे किसी चीज की संरचना कैसे हो सकती है? मन कैसे कर? मन तो उन्हीं चीजों को लेकर सब चीजों को संरचित करता है, कि उन्हीं चीजों से संरचना करता है जो उसको हमारे अनुभव से, हमारे जगत से प्राप्त हो रहे हैं। तो जो ज्ञान की सामग्री जो ज्ञान के लिए हमारी सामग्री, जो सामग्री ज्ञान के लिए होती है वही सामग्री अज्ञान के लिए होती है। सामग्री के अभाव में, किसी वस्तु के अभाव में, शून्य से मन किसी चीज की संरचना नहीं कर सकता है। इसलिए जो जो हमारे अनुभव के दोनों, जो हमारे भ्रम के दोनों पदार्थ हैं, ये जो दोनों भ्रमगत पदार्थ हैं, ये दोनों के दोनों भ्रमगत पदार्थ अपने आप में यथार्थ हैं। अंतर सिर्फ इतना है कि इनका संयोग अलग है। ब्रह्म और जगत ये दोनों यथार्थ हैं। ब्रह्म और जगत का जो संयोग है, या दूसरे शब्द में मैं कहूं, ब्रह्म और जगत की व्याख्या के संदर्भ में हम जो प्रयास हमारी बुद्धि करती है और उस बुद्धि के प्रयास में वह जो जगत का वह निषेध करती है, ब्रह्म और जगत को एक ही परम सत्ता की विविध अभिव्यक्तियों के रूप में देखने के बजाय दो सत्ताओं में विभक्त कर हमारे देखने की जो हमारी बुद्धि का कौशल्य है, उसकी जो कुशलता है, वो इसका मुख्य कारण। इसलिए मैं अगर संक्षेप में कहूं कि यह जो अंतर्द्वंद है पूरे अद्वैत वेदांत का, और वो श्री अरविंद के दर्शन का भी अंतर्द्वैत है, वो अंतर्द्वैत है अंतर्भाष और युक्ति का। ये जो अंतर्द्वंद है वो अंतर्भाष और युक्ति का है। हमारे अंतर्भाव, हमारे लिए जो अंतर, हमारे जो अंतर्भाष हैं, उसके लिए जब हम युक्ति का प्रयोग करते हैं, तो चूंकि हमारी युक्ति उस अंतर्भाष का पूरा प्रकाशन नहीं कर पाती है, और हमारी ये जो बुद्धि है उसको उसकी समग्रता में नहीं देख पाती है, तो उसका विभाजन कर देती है, और जब विभाजन करती है तो वह सत्ता को दो रूपों में सीधे बांट देती है, वह ज्ञान और अज्ञान को भी दो रूपों में बांट देती, पूरी की पूरी सत्ता को, पूरे अपने चिंतन के परिदृश्य को यह दो भागों में बांट देती है, क्योंकि इसके पास इस दो के अलावे कोई दूसरी कैटेगरी नहीं, कोई चारा नहीं है। लेकिन उस अंतर्द्वंद से आचार्य शंकर जिस माया के सहारे निकलने की कोशिश करते हैं, आचार्य शंकर, श्री अरविंद के अनुसार आचार्य शंकर का वह दृष्टिकोण पलायनवादी है। उसका सबसे बढ़िया तरीका यह है कि उस सत्ता को, जो चीजें विरोधी हैं, उन सत्ता को क्यों ना हम परम सत्ता में ही मान लें, और उपनिषद हमको इसकी इजाजत भी देता है, सर्वम खलविदं ब्रह्म के रूप में, अयम आत्मा ब्रह्म के रूप में, सर्वम खलविदं ब्रह्म के रूप में, अन्नम ब्रह्मेति व्याजानात के रूप में। इसलिए मैं अगर संक्षेप में कहूं तो श्री अरविंद के दर्शन की तार्किक पृष्ठभूमि की चार मान्यताएं हैं। एक मान्यता तो सत्ता का समग्र स्वरूप है, जिसमें हम सत्ता को, जिसमें वह परम सत्ता सच्चिदानंद को वो स्वीकार करते हैं। आप मेटाफिजिक्स से जानते हैं श्री अरविंद की, मैं उसके डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। जहां सत, चित और आनंद, इन तीनों के माध्यम से, सत के माध्यम से इस जगत के अधिष्ठान की, चित के माध्यम से इस जगत के अभिव्यक्ति की, और आनंद के माध्यम से इस सृष्टि के क्यों के प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं श्री अरविंद। इस जगत का अधिष्ठान क्या है? वो सत है। इस जगत में जो कुछ हमको दिखाई दे रहा है वह उसी सत की चित, उस सत के चित शक्ति की अभिव्यक्ति है,
और जो कुछ अभिव्यक्ति है उसका कारण क्या है, तो श्री अरविंद कहते हैं उसका कारण आनंद है। और उसकी पुष्टि में श्री अरविंद ये कह रहे हैं, इसीलिए उपनिषद कहता है कि आनंदाध्येव खलु विमान भूतानि जायन्ते आनंदम आनंदेन जातानि जीवन्ति आनंदम प्रतिविशन्ति तद् जिज्ञासस्व तद् ब्रह्म। आनंद से जगत की उत्पत्ति होती है, आनंद में उसका पालन होता है, आनंद में लय। शिवजी कह रहे हैं कि इसलिए वह ब्रह्म को जो ये सचित आनंद है, यह सचित आनंद, शंकराचार्य भी इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि ये सचित आनंद जो ब्रह्म का स्वरूप है, ये तीनों तीन नहीं है। श्री अरविंद कह रहे हैं कि वो त्रयेक है, एक शब्द का प्रयोग वो कर रहे हैं, त्रिगुण है। शंकराचार्य कह रहे हैं कि वो अद्वैत है। तो सवाल इस बात का है कि जो अप्रोच है श्री अरविंद दर्शन की, वो सत्ता को, उसकी सत्ता को जगत की समग्रता में देखने का है, या यूं कह लीजिए कि जगत की सत्ता को जगत के अभिव्यक्ति में देख रहे हैं, और जगत की अभिव्यक्ति को सत्ता में देख रहे हैं। और श्री अरविंद के दर्शन में इसीलिए जगत उस परम सत्य की अभिव्यक्ति है, जिसकी चर्चा हम लोग आरोहण अवरोहण के क्रम में करते हैं, सृष्टि के क्रम में करते हैं, और पुनः वह अपनी आत्मसंबित की अवस्था में जब जाता है, आत्म प्रक्षेपण की अवस्था से जो अवरोहण की अवस्था है, उससे जब वह आत्मसंबित अवस्था में जाता है, तो उसको हम आरोहण कहते हैं। और एक पूरा का पूरा एक साइकिक संदर्भ हम लेते हैं कि वह परम सत्य अपने आप को जगत के रूप में अभिव्यक्त करता है, किसी कारण से नहीं। तंत्र का प्रभाव है, जहां श्री अरविंद कहते हैं, उपनिषद भी कहता है, वह लीला बस ऐसा करता है, वो लीला बस ऐसा करता है, वह ऐसा है जो स्वयं खिलाड़ी भी है, खेल का मैदान भी है, और स्वयं उसका आनंद लेने वाला है, क्योंकि उसके अलावा कोई है ही नहीं। जब उसके अलावा कोई नहीं है, तो जो कुछ है सब वही है, इसलिए यह जगत उसकी लीला का विलास है, यह उसकी मौज है, उसकी स्वतंत्रता है। अपनी स्वतंत्रता में वह परतंत्र होने के लिए भी स्वतंत्र है, और स्वतंत्र होने के लिए स्वतंत्र है। अपनी परतंत्रता, अपनी स्वतंत्रता में उसकी परतंत्र, अपनी परतंत्रता जगत की अभिव्यक्ति के रूप में अभिव्यक्त करता है, और अपनी स्वतंत्रता अपने और स्वतंत्रता को स्वतंत्रता के रूप में, आरोहण के रूप में वहकर आत्मसंबित अवस्था में होता है। ये आत्मसंबित और आत्म जो प्रक्षेपण है, दोनों उसकी अपनी ही अवस्थाएं हैं। दूसरी जो बात है वो कह रहे हैं समग्र ज्ञान। शेरविन कहते हैं कि हमारी ज्ञान की जो प्रणाली है वो द्वैतात्मक है, आचार्य शंकर ने भी स्वीकार किया है, इसलिए कि हम आप कहते भी हैं कि वो ट्रांसेंडेंटली आइडियलिस्ट है और इंपीरिकली रियलिस्ट है। जब भी ज्ञान का प्रश्न आता है, और ज्ञाता ज्ञाता और ज्ञेय का प्रश्न आता है, विषय विषयी का प्रश्न आता है, तो लेकिन शेरविन कहते हैं कि हमको उसकी समग्रता में देखना चाहिए, क्योंकि ज्ञान जो है वो अज्ञान ज्ञान का विरोधी नहीं है। श्री अरविंद सात प्रकार के सप्तांग की चर्चा करते हैं, अज्ञान की बात करते हैं, लेकिन वो कहते हैं वो विरोधी नहीं है। अज्ञान ज्ञान की वह अवस्था है जो हमारे ज्ञान की पहुंच से बाहर है, जो हमारी बुद्धि के पहुंच से बाहर होता है, उसका निषेध कर देती है हमारी बुद्धि। बड़ी सीधी सी बात है। तो हमारी बुद्धि अज्ञान की उस अवस्था को, अज्ञान में ज्ञान की उस स्थिति को जब हमारी बुद्धि नहीं देख पाती है, तो उसका सीधे निषेध कर देती है। श्री अरविंद कहते हैं उपनिषद इसकी इजाजत नहीं देता। उपनिषद कहता है अविद्या मृत्युं तीर्त्वा विद्या मृतमस्नुते। अविद्या से विद्या की ओर चले, अविद्या विद्या का साधन है, अविद्या विद्या का विरोधी नहीं है। मृत्यु माम अमृतम गमय, हमें मृत्यु से अमृतत्व की ओर ले चलो। मृत्यु क्या है? मृत्यु एक हमारे लिए एक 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 एक, एक, एक पायदान है, एक अधिष्ठान है, जहां से शर्विंद कह रहे हैं कि उसी प्रकार से जब असतो मा सत गमय, हम कहते हैं अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलने की बात होती है, तो अंधकार हमारे लिए हमारी हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है, वो हमारा आधार है। अज्ञान ज्ञान का आधार है, अज्ञान ही ज्ञान को अनुमति प्रदान करता है। हमारे भीतर अगर यह अज्ञान न हो कि हमें कुछ नहीं आता है, तो हम ज्ञान की ओर प्रवृत्त कैसे होंगे? हमारे भीतर का अज्ञान ही हमारे लिए ज्ञान की ओर हमको प्रवृत्त करता है। इसलिए अरविंद कहते हैं कि जो हमें ज्ञान की ओर प्रवृत्त करता है, हम उसको ज्ञान का विरोधी मान ले, ये तर्क बात हमको समझ में नहीं आती। आचार्य शंकर ने तो ब्रह्मसूत्र भाष्य में तमा प्रकाश विरुद्ध स्वभाव इतर इतर भावानुपपत्ति तद्धर्माणाम च अध्याशा कहा। ये तमा प्रकाशवद विरुद्ध, अंधकार और प्रकाश दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं। शेरविंद कहते हैं कि अंधकार और प्रकाश ये दोनों एक दूसरे के विरोधी हो ही नहीं सकते। अंधकार तो प्रकाश को अनुमति देता है,
अनुमति स्वरूप में देखता है कि अंधकार के बाद हमको प्रकाश, प्रकाश के बाद अंधकार। ये अंधकार और प्रकाश ये हमारी ये दो अवस्थाएं हैं। इसलिए शिरविंद इन तमाम सारे जो जितने अद्वैत वेदांत का पूरा जो द्वैत है जिसमें सारी चीजें विरोधी हैं, वो सारी चीजें श्री अरविंद के दर्शन में विरोधी न होकर के उस समग्रता के एक रूप के रूप में स्थापित की गई है। और इसीलिए वो कह रहे हैं कि हम इन चीजों को और इसके लिए श्री अरविंद उपनिषद से ही प्रमाण दे रहे हैं। अविद्यामृतम तीर्थ्वा विद्यामृतम् सुन्ते, अविद्या ये तृतीया का प्रयोग करते हुए किया, तृतीया विभक्ति का प्रयोग करते हुए कह रहे हैं कि ये अविद्या से हम विद्या की ओर प्रस्थान करें। मृत्यु हमारे लिए क्या है? शेरविंद कहते हैं कि मृत्यु हमारे लिए एक विश्राम स्थल है। हमारा हमारी पूरी परंपरा कहती है, जब पूरी परंपरा जब यह बात कहती है कि आत्मा की मृत्यु नहीं होती है, तो फिर हम मृत्यु को क्यों नहीं उस अपनी उस जीवन यात्रा के एक पड़ाव के रूप में, वह मृत्यु ही एक ऐसी चीज है जहां हम रुक कर अपने जीवन की यात्रा में थोड़ा विश्राम करते हैं। पुनर्जन्म क्या है? पुनर्जन्म आवश्यक है। पांडे जी और लोग भी हैं। सर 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 बस मैं खत्म ही कर देता हूँ, मैं खत्म कर देता हूँ, आगे मैं नहीं बात कर रहा हूँ, बस दो मिनट का समय और मैं लेता हूँ। पूरी बात तो नहीं हो पाएगी, लेकिन अरविंद के दर्शन की जो तार्किक पृष्ठभूमि है, उसकी पहली पृष्ठभूमि है सत्ता का समग्र स्वरूप, समग्रता में सत्ता को देखने का एक एक तो ये है। दूसरा है समग्र ज्ञान, जो द्वैत है उसको समग्रता में देखने की अगर हम देखें तो हमें कहीं से दिक्कत नहीं होगी। और तीसरा जो श्री अरविंद का जो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, वो कंट्रीब्यूशन है लॉजिक ऑफ इनफाइनाइट का, अनंत का तर्क। श्री अरविंद उपनिषद की पूरी परंपरा में जिसमें कि कहा जाता है कि नैषा तर्केण मतिरापनेवा यतो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसासः, ये जितनी सारी बातें करी है कि वह तर्क के द्वारा नहीं जाना जा सकता है, श्री अरविंद कहते हैं वह तर्क के द्वारा जाना जा सकता है। एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन श्री अरविंद का है। वो कह रहे हैं कि तर्क के द्वारा हम जान सकते हैं, सवाल यह है कि हमारा तर्क होना कैसा चाहिए। अगर परम सत अनंत है तो हमारे तर्क की विधि भी अनंत होनी चाहिए, क्योंकि साध्य के अनुसार ही साधन होना चाहिए। अगर हमारा साध्य सीमित है तो निश्चित रूप से हमारी सीमित बुद्धि के द्वारा वह साध्य प्राप्त किया जा सकता है, और हमारी बुद्धि उन सीमित चीजों के संदर्भ में हमारी बुद्धि अपना प्रयास करती है। लेकिन यदि परम सत अनंत है तो निश्चित रूप से उसको जानने की विधि भी अनंत होनी चाहिए। और इसीलिए श्री अरविंद कहते हैं कि वह जो परम सत्ता है वह अज्ञात है, अज्ञेय नहीं। एब्सोल्यूट इज अननोन बट नॉट अनोएबल, वो नोएबल है, हम उसको जान सकते हैं लेकिन अनंत के तर्क के माध्यम से जान सकते हैं। और तीसरी बात, चौथी बात जो उनकी तार्किक पृष्ठभूमि, यह उनका अपना विकासवाद है जिसमें अपनी पूरी की पूरी भारतीय परंपरा और विज्ञान, खासतौर से जो डार्विनियन विकास की थियरी है, उसका समन्वय हमको दिखाई देता है। उस विकास की प्रक्रिया में जड़ और चेतन इन दोनों का भेद समाप्त हो जाता है। जो पारंपरिक विरोध जड़ और चेतन का था, परम सच जड़ चेतन की ही एक अवस्था है, और पहले ऐसा था कि जड़ और चेतन जड़ को इस रूप में माना जा सकता था, लेकिन विज्ञान ने अब बहुत सारे ऐसे हमारे पास आ गए साधन जो मानते हैं कि नहीं, जो कुछ है वह सब चेतन ही है, और चेतना जड़ में भी चेतना है। तो ये जड़ और चेतन का विभाग मानकर अभिव्यक्ति के आरोहण और अवरोहण सृष्टि के माध्यम से जड़ और चेतन के द्वैत का जो समाधान श्री अरविंद ने किया, और एक ही चेतना की खासतौर से अतिमन से लेकर के और जड़ तक चेतना की विविध अवस्थाओं या विविध सोपानों का जो विश्लेषण श्री अरविंद ने किया, उसके पीछे उनकी अपनी एक वैज्ञानिक दृष्टि, विज्ञान सम्मत दृष्टि और शास्त्र सम्मत, ये दोनों ही दृष्टियां काम करती हैं। श्री अरविंद के दर्शन के ये चार फाउंडेशंस हैं, मुझे लगता है ये तार्किक फाउंडेशन है, जिनके आधार पर उनको देखने की अगर कोशिश किया जाए तो शायद श्री अरविंद के दर्शन को समझने में हमें सरलता होगी। और इसीलिए शायद श्री अरविंद ने लाइफ डिवाइन में मानव अभिप्सा से शुरू किया है और डबल निगेशन से अपनी बात कहते हुए और आगे की चर्चा वो करते हैं। मैं अंत में
मैं कोट करते हुए यह अपनी बात मैं समाप्त करूंगा अरविंद दर्शन के संदर्भ में, कि उनकी मान्यता है कि सच्चा अद्वैत वह है जो समस्त पदार्थों को एकतम ब्रह्म मानता है तथा उसकी सत्ता को दो असंबद्ध तत्वों नित्य सत्य एवं नित्य मिथ्यात्व, ब्रह्म एवं अब्रह्म, आत्मा एवं अनात्मा में विभक्त नहीं करता। यदि यह सत्य है कि केवल ब्रह्म ही सत्य है, तो यह भी सत्य होना चाहिए कि सब कुछ ब्रह्म ही है। सर्वम खलविदं ब्रह्म ने नानास्ति किंचन, यह औपनिषदिक प्रतिष्ठा है। इस दृष्टि से भौतिक तत्व भी ब्रह्म ही है, अन्नम ब्रह्मेति व्यजानात्। अतः श्री अरविंद यह स्वीकार करते हैं कि शंकर के अद्वैत को ही नहीं बल्कि शंकर के अद्वैत के संदर्भ में की अपेक्षा हमें उस परम सत्ता को उसकी समग्रता में देखना चाहिए, और इसीलिए हम श्री अरविंद के दर्शन को समग्र अद्वैतवाद के माध्यम से या समग्र अद्वैतवाद की टाइटल में हम उसको देखने की कोशिश करते हैं। बातें कुछ और भी हो सकती थी, लेकिन प्रोफेसर सिन्हा साहब का आदेश है और वो हमारे लिए आप समझ सकते हैं कि वो मेरे लिए कितने प्रणम्य हैं, हमारे एक तरह से कह लीजिए गुरु हैं। आप सब लोग जो हमारे जो इस हमारे इस व्याख्यान को आपने सुना, मेरी अपनी एक सोच थी, मैंने सोचा कि मैं इस विषय पर इस ढंग से थोड़ी बात करूं, कहां तक मेरी बातें आप तक पहुंच पाई मैं नहीं जानता, क्योंकि मेरे अभ्यास में श्री अरविंद दर्शन का चिंतन इस समय है भी नहीं। बहुत बहुत दिनों से मुझे इसको पढ़ाने का भी अवसर नहीं मिल रहा है, न मिला है। तो जो कुछ मैं थोड़े समय में अपनी व्यस्तताओं के बीच में आनंद जी के आदेश का, छोटे भाई का अनुनय भी वो ज्यादा वो बड़ा आदेश होता है, तो आनंद जी के इस अनुनय का मैंने आदेश मार्ग का मैंने पालन किया। जो इसमें कुछ आपको लगा हो कि कुछ काम की चीजें हैं, वो सब आप और हमारे गुरुओं की देन है। मैं अपने गुरु परंपरा को प्रणाम करते हुए और आप सबको प्रणाम करते हुए इसकी त्रुटियों के लिए मैं स्वयं को जिम्मेदार मानते हुए और अच्छाइयों के लिए परंपरा को जिम्मेदार, क्या मैं कहूँ, उस परंपरा का को मैं प्रणाम करते हुए अपनी वाणी को मैं विराम दे रहा हूँ। धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी, फिर हम लोग सुनेंगे आपको, सेपरेट लेक्चर फॉर पांडे जी। सर आइदर वी विल ऑर्गेनाइज एट ICPR और इन योर डिपार्टमेंट इफ द थैंक यू सर वेरी नाइस एंड स्कॉटलैंड जी। आनंद जी श्रुति जी आप अनम्यूट कर लीजिए अपने माइक को। जी बहुत बहुत धन्यवाद सर, श्री अरविंदो के तार्किक आधारों को बहुत विस्तार से आपने समझाया। मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे विद्यार्थी इससे लाभान्वित हुए होंगे, और श्री अरविंद मैं मानती हूँ कि संभवतः विश्व के कुछ ही ऐसे दार्शनिक हैं, आध्यात्मिक दार्शनिक हैं, जो ये स्वीकार करते हैं कि मानव जाति का जो भविष्य है वह संसार में ही, यानी इस पृथ्वी पर ही जीवन के पूर्णत्व की प्राप्ति संभव है। बाकी जो आध्यात्मिक दार्शनिक हैं वो विदेह होने के पश्चात ही उसकी पूर्णता मानते हैं। इनका एक ग्रंथ मैंने पिछले दिनों पढ़ा था और बड़े शौक से पढ़ा था, क्योंकि उसका साहित्यिक पुट था सावित्री। तो सावित्री जो है आप कह सकते हैं कि ये दर्शन और साहित्य का बड़ा ही अद्भुत समन्वय है, और इसको इन्होंने विस्तार देते चले गए हैं आगे चल करके। तो जो सावित्री है ये श्री अरविंद की कृपा का एक तरीके से मानव को ईश्वरीय वरदान आप कह सकते हैं। तो बहुत शताब्दियों से जो मानव मस्तिष्क को मनोवैज्ञानिक एक खाई ने जो घेर रखा है, वो श्री अरविंद ने इस खाई को इसके माध्यम से भरा है। और प्राचीन जगत में जब हम कविता की बात करते हैं, साहित्य की बात करते हैं, तो ये जो कविता है वो अतींद्रिय रहस्योद्घाटन का एक माध्यम थी। प्रत्येक मानव के हृदय में निवास करने वाला एक शाश्वत सत्य आप कह सकते हैं, जो ऋषियों मंत्र द्रष्टारह की जो हम लोग बात करते हैं, जो कवि है वो मनीषी है, वो एक भविष्य वक्ता है, वो एक बहुत ही चमत्कारिक व्यक्तित्व का धनी होता है, उसकी वाणी ही मंत्र है और बहुत सम्मोहनकारी होती है। और क्रमशः मानव में उदंडता आई, विभेदनकारी मस्तिष्क ने आत्मा की हत्या की, अद्वैत से द्वैत का जन्म हुआ, और मस्तिष्क ने हृदय का साथ छोड़ दिया,
और उसका परिणाम यह हुआ कि ज्ञान जो है वो भावना विहीन हो गया। सावित्री ने इसी दरार को भरा है, और सावित्री एक तरीके से देखा जाए तो ये ना तो व्यक्तिनिष्ठ कल्पना है और नहीं ये दार्शनिक विचार है। श्री अरविंद ने जो इसके माध्यम से कुछ अभिव्यक्त करने की कोशिश की वो मैंने ये समझा है कि ये एक दिव्य दृष्टि व रहस्य का उद्घाटन है, उद्घाटन और ब्रह्मांड की एक आंतरिक रचना है। और जो आपने क्रमशः आरोहण की बात की है अपने व्याख्यान के माध्यम से, ये भू भुव स्व जी ये उच्चतम लोकों की एक सीढ़ी है, तो बहुत सुंदर तरीके से इसको अभिव्यक्त किया है सर आपने। और हम लोग फिर इस सुनेंगे और विस्तार जो कुछ रह गया वो आगे हम लोग। अब इसके आगे मैं चाहूंगी कि हमारे जो विद्यार्थी हैं जो यहाँ बहुत मनोयोग से आपको सुन रहे हैं, कुछ भी अगर उनके मन में प्रश्न हो तो उन प्रश्नों का वो प्रस्तुत करें। हालांकि कुछ प्रश्न जो है यहाँ पर पहले ही आए हुए हैं, और तथापि मैं चाहूंगी कि कुछ देर के लिए विद्यार्थियों को क्रमशः अनम्यूट किया जाए, जिससे वो अगर सर से कुछ उनके प्रश्न हो, कुछ उनकी जिज्ञासाएं हो तो वो प्रस्तुत कर सकें। जैसे एक विद्यार्थी ने कहा है कि अनंत के तर्क कुछ और बता दीजिए, हम उनकी अवहेलना तो कर नहीं सकते क्योंकि हम मूलतः विद्यार्थियों के लिए ही हैं, तो थोड़ा सा समय देते हुए कृपया उनकी जिज्ञासाओं का शमन कीजिए। 5 से 7 मिनट और फिर हम अपने जो और विद्वान हैं उनकी तरफ हम बढ़ेंगे। धन्यवाद डॉक्टर श्रुति जी। शेरविंद के अनंत का तर्क इंट्रोड्यूस करने के पीछे भी उनकी एक लॉजिक है, क्योंकि कोई भी चीज जब नहीं कही जाए और उसके पीछे कोई तर्क न दिया जाए उसका कोई मतलब नहीं रह जाता। सामान्य जीवन में या सामान्यतः हमारी बुद्धि या हमारा हर विचार एक तर्क की मांग करता है, और वो तर्क हम देते क्यों हैं? तर्क इसलिए देते हैं कि हम जिस चीज को सिद्ध करना चाहते हैं वो हमारे तर्क से सिद्ध हो जाए। तो तर्क जो है वो सिद्धि के लिए होता है। वादे वादे जायते तत्वबोधा जब हम कहते हैं तो तत्वबोध के लिए वाद होता है, विद्या विवादाय धनम बधाय के लिए नहीं होता। तो श्री अरविंद जब अनंत के तर्क को उद्धृत कर रहे हैं तो श्री अरविंद के कहने का मतलब यह है कि जब हमारे प्रिय, जब हमने मान लिया कि वह परम सत्ता अनंत है तो निश्चित रूप से उसके जानने की विधि तो अनंत होनी चाहिए। शांत सत्ता को हम शांत, मैं शांत शब्द का जब प्रयोग कर रहा हूं तो मैं शांत शब्द का नहीं शांत शब्द का प्रयोग कर रहा हूं, लिमिटेशन की बात मैं कर रहा हूं, मैं पीस की बात नहीं कर रहा हूं। शेरविंद कहते हैं कि जो सीमित चीजें हैं उनके लिए सीमित तर्क का प्रयोग सक्षम हो सकता है, क्योंकि हमारा साध्य सीमित है तो सीमित तर्क से हम उसको साध्य पा सकते हैं। लेकिन अगर हमारा साध्य ही अनंत हो तो फिर उसके लिए किस तरह के तर्क का विधान चाहिए? पूरी की पूरी परंपरा कहती है कि उसके लिए कोई तर्क नहीं दिया जा सकता, अनंत के लिए कोई तर्क नहीं दिया जा सकता। नैषा तर्केण मतिरापनेया, तर्क के द्वारा और बुद्धि के द्वारा हम उसको नहीं पा सकते। लेकिन शेरविंद कहते हैं कि जब भारतीय पर जब हम कह रहे हैं कि उसको तर्क और बुद्धि के द्वारा नहीं प्राप्त कर सकते तो भारतीय परंपरा तब उसको जानने के लिए क्यों हमसे कह रही है, क्यों कहती है कि ब्रह्म को जानो? जब हम नहीं जान सकते उसको, तर्क के द्वारा जान ही नहीं सकते, बुद्धि के द्वारा जान ही नहीं सकते, और मेरे पास साधन केवल यही है, मनुष्य के पास तो साधन जानने का साधन तो तर्क और बुद्धि ही है, तो जो जानने का साधन हमारे पास है उसके द्वारा हम उसको जान ही नहीं सकते, तो यह जो बात कही जा रही है कि उस ब्रह्म को जानो, यह किसके लिए कही जा रही है? क्या उसके लिए जो जान चुका है जिसके लिए इसका कोई प्रयोजन नहीं, या उसके लिए जो नहीं जानता है? तो जो नहीं जानता है उसके लिए अगर यह कहा गया है और उसकी बुद्धि केवल जो है वो उसकी बुद्धि जो है वो उससे उसको जान ही नहीं सकते, तो फिर करना क्या होगा? शेरविंद कह रहे हैं कि हमको अपनी इस बुद्धि की सीमा का अतिक्रमण करना होगा। अतिक्रमण में जब शब्द का प्रयोग कर रहा हूं तो जो बुद्धि में, बुद्धि की जो हमारी सीमा है कि हर चीजों को केवल दो चीजों में बांट कर देखती है, लाफ एक्सक्लूडेड मिडिल पर काम करती है, मध्यम परिहार के नियम पर हमारी बुद्धि काम करती है, हमको इस बुद्धि की सीमा से ऊपर उठना होगा। सत्ता ऐसी भी हो, सत्ता विभेदकारी नहीं होती है, सत्ता विभेदकारी नहीं है,
विभेद सत्ता का एक स्वरूप है, द्वंद्व सत्ता का एक स्वरूप है। ये विभेद उस सत्ता के स्वरूप का विभेद नहीं है, उस सत्ता की स्वयं की अभिव्यक्तियां हैं। तो जब हम अपने बुद्धि के द्वैत से ऊपर उठेंगे, अपने बुद्धि के इस द्वैत की, इस बुद्धि के द्वैत की इस प्रणाली से अगर हम ऊपर उठेंगे, तो फिर उस स्थिति में शेरविंद कहते हैं कि हमारे लिए तब धीरे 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 सोपानक क्रम बढ़ता जाएगा। हमारी बुद्धि धीरे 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 निषेध करती, निषेध किसका करती जाएगी, स्वयं अपनी सीमा का निषेध करेगी, और एक ऐसी स्थिति आएगी जहां बुद्धि अनंत को अनंत के माध्यम से देखने की कोशिश करेगी। तो शेरविंद कहते हैं कि जब हम अपनी बौद्धिक सीमा से ऊपर उठ करके उस परम सत्ता को उसके समग्रीकृत स्वरूप में देखने का प्रयास करेंगे, तो शेरविंद कहते हैं उस प्रयास में जो हमारे तर्क की विधि होगी वह इनफाइनाइट की होगी। क्यों? इसलिए कि चूंकि साध्य हमारा अनंत है, इसलिए हमारा साधन भी अनंत होना चाहिए। उचित साधन से ही हम उचित साध्य को प्राप्त कर सकते हैं। हमारा साधन अगर सीमित है तो हम उससे असीमित को नहीं प्राप्त कर सकते। इसीलिए हमारी बुद्धि जब नहीं प्राप्त कर सकती करती है तो उसका निषेध कर देती है। इसीलिए शेरविंद ने बहुत अच्छे वाक्य का प्रयोग किया है, मैंने आपसे भी वाक्य का प्रयोग किया कि वह अज्ञात तो है, अज्ञात इसलिए है कि हमारी बुद्धि उसको नहीं प्राप्त कर पा रही है, लेकिन अज्ञेय नहीं है वो। ऐसा नहीं कि वो नहीं जाना जा सकता, हम उसको जान सकते हैं, लेकिन इस बुद्धि के माध्यम से नहीं, जो बुद्धि द्वैतात्मक है। इस बुद्धि का पूरा इंस्ट्रूमेंट ही द्वैतात्मक है। उस बुद्धि से जान सकते हैं जो इससे ऊपर अनंत में प्रवेश करे, तो अनंत के माध्यम से अनंत में प्रवेश से अनंत के माध्यम से अनंत को हम जान सकते हैं। संक्षेप में ये बात मैं कर रहा हूं। अगर हमारे कोई विद्यार्थी होंगे तो वो व्यक्तिगत रूप से भी हम लोग बैठ के बात कर लेंगे, विस्तृत रूप से बात कर लेंगे। बिल्कुल बिल्कुल सर, अब प्रश्न तो कई आ रहे हैं। एक प्रश्न और ले लेते हैं। जैसे हमारे एक विद्यार्थी हैं राजन, वो पूछ रहे हैं कि थीसिस इज बेस्ड ऑन द उपनिषद्स टू प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ द वर्ल्ड, डज श्री अरविंदो वेरीफाई द वैलिडिटी ऑफ श्रुति एंड श्रुति वाक्य, हाउ टू प्रूव द वैलिडिटी ऑफ सर्वम खल्विदम ब्रह्म और द वैलिडिटी ऑफ द टेक्स्ट वेयर इट हैज बीन कोटेड। वो श्रुति वाक्यों की वैधता की बात कर रहे हैं कि इसको किस तरीके से प्रमाणित स्वीकार किया जा सकता है। नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल ऐसा है राजन जी, हमारे उपनिषदों में श्रुति वाक्यों में श्रुति की वैधता के बारे में अरविंद को कोई संकोच नहीं है। जैसे श्रुति की वैधता को षड दर्शन स्वीकार करते हैं, श्री अरविंद भी स्वीकार करते हैं। उनका पूरा का पूरा दर्शन वेद उपनिषद भगवत गीता और तंत्र पर आधारित है, इसलिए वैधता को अस्वीकार करने का तो कोई प्रश्न ही नहीं उठता, पहली बात। दूसरी बात यह कि हमारे श्रुति में श्रुतियों में कुछ विरोधी वाक्य भी दिखाई देते हैं, कहीं कहीं आपको क्रमभंग भी दिखाई देगा, कहीं कहीं आपको श्रवण मनन और निधि ध्यासन की प्रक्रिया दिखाई देगी, तो कहीं कहीं कहा जाएगा कि मनसायो अनुदर्शव्यो श्रोतव्यो, ऐसा भी दिखाई दे जाएगा। तो श्रुति वाक्यों में विरोध है, लेकिन श्रुति वाक्यों में जो विरोध हमको दिखाई देता है, उन विरोधों को हमको उन श्रुति वाक्यों के प्रयुक्त संदर्भों के संदर्भ में देखना चाहिए, तो वो विरोध शायद नहीं होगा। और दूसरा यह है कि थोड़ा मैं गहराई से अगर मैं जाकर के बोलूं तो आपको मैं एडवाइस करूंगा, आप वेदांत सार थोड़ा पढ़ लीजिए कि श्रुति वाक्यों के विरोध को हमें किसमें देखना चाहिए। स्पष्ट रूप से वहां बताया गया है कि वो किसमें प्रतिफलित हो रहा है, वह श्रुति वाक्य हमें उसमें देखना चाहिए किस संदर्भ में। जब एक ही ब्रह्म के बारे में अन्नम ब्रह्मेति व्यजानात कहा जा रहा है, और उसी ब्रह्म के बारे में सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म भी कहा जा रहा है, तो ये इन दोनों संदर्भों में, दोनों श्रुति वाक्यों के संदर्भों को हमें देखना होगा कि कौन किस संदर्भ में कहा जा रहा है। इससे जो उपनिषदों का प्रतिपाद्य है उस पर कोई असर नहीं पड़ता, क्योंकि उपनिषद बेसिकली हमारे ज्ञान के प्रवर्तक हैं।
तो ज्ञान के प्रवर्तक में व्यक्ति की जो भूमिका है, वो भूमिका जिस स्तर की है उस स्तर से श्रुति वाक्य हमको धीरे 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 ले जाते हैं। जो कह लीजिए श्रुति वाक्यों को अगर हम सोपान क्रम में देखने की कोशिश करें, तो जैसे अन्नमय से हम आनंदमय की यात्रा करते हैं कोशों में, अन्नमय प्राणमय मनोमय विज्ञानमय और आनंदमय की यात्रा करते हैं, और आनंदमय ही नहीं अंततः जाकर के आनंद स्वरूप की यात्रा करते हैं, उसी प्रकार से उपनिषद के वाक्यों को भी हमें देखना चाहिए। सर्वम खलु इदम ब्रह्म, इस वाक्य का प्रयोग जब उपनिषद कर रहा है तो उपनिषद की दृष्टि समग्र दृष्टि है। वह जगत और परम सत्ता को बांटकर नहीं देख रहा है, उसके सामने दृष्टि है। तदैक्षत एको हम बहुश्यामा प्रजायेति, यह भी है और उसके सामने वह भी दृष्टि है। यह भी दृष्टि है कि वह जो सच्चिदानंद है या जो परम सत्ता है, उस सत्ता में अपना कोई विभाग नहीं है। तो विभाग रहित सत्ता और विभागीकृत सत्ता, इन दोनों के संदर्भों को अलग अलग ढंग से देखने की उपनिषद देखने के लिए उपनिषद दृष्टि देता है। हम कैसे वह जो उपनिषद यतो वा इमानि भूतानि जायन्ते येन जातानि जीवन्ति यम प्रद्यपश्यन्ति तद्विजिज्ञासस्व तद्ब्रह्म की बात करता है, वही उपनिषद कहता है कि ब्रह्म का कोई कारण नहीं है। जो उपनिषद प्रश्नोपनिषद सृष्टि की पूरी व्याख्या करता है, अंततः स्थिति क्या होती है, वस्तुतः न तो यह जगत है न तो सृष्टि है, न बंधन है न मोक्ष है। कौन उपनिषद वाक्य किस स्तर पर लागू होता है, हमको उस संदर्भों में अगर हम देखने की कोशिश करें तो हमें मालूम हो जाएगा कि उपनिषद के वाक्यों का संदर्भ। इसीलिए आप देखेंगे कि उपनिषद में बहुत सारी तरह की विद्याओं की भी चर्चा की गई है। उसका प्रश्न चूंकि बड़े संदर्भ लेंगे, लेकिन मैं केवल इतना ही आपको हिंट कर दूं कि अरविंद इस परिप्रेक्ष्य में देखने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि यह परिप्रेक्ष्य अद्वैत वेदांत के सामने, उसके सामने भी है। सर्वम कल इदम ब्रह्म का परिप्रेक्ष्य उसके सामने भी है, लेकिन सर्वम कल इदम ब्रह्म का परिप्रेक्ष्य उनके लिए केवल ब्रह्म के अलावे किसी दूसरे की सत्ता नहीं है, परिवर्तित होती है। और सर्वम कल इदम ब्रह्म का परिप्रेक्ष्य अरविंद के लिए वही सत्ता सब में है और सब कुछ है, इसमें इस श्रुति वाक्य का प्रतिफलन होता है और यह स्वाभाविक है। श्रुति वाक्यों का अलग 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 भाष्य और उनकी टीका और व्याख्या अलग अलग हो सकती है। ब्रह्मसूत्र पर किए गए भाष्य इस बात के प्रमाण है। बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, लेकिन हमारे पास समय की भी सीमाएं हैं, तो आप समझ सकते हैं हमारे समस्त विद्यार्थी कि हमारे पास दूर दूर से विद्वत गण जो है वो जुड़े हुए हैं, तो उनको हमें सुनना है। सर हमेशा उपलब्ध हैं, आप जब चाहे तब आप दर्शन विभाग में सर से संपर्क कर सकते हैं, और आगे हम अपने गेस्ट ऑफ ऑनर की तरफ चलेंगे। सर बिल्कुल शुरुआत से जुड़े हुए थे, बिल्कुल सबसे पहले आ गए थे इनफैक्ट सर, हमारे गेस्ट ऑफ ऑनर प्रोफेसर आरसी प्रधान सर। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि ही हैड कंप्लीटेड हिज स्टडीज फ्रॉम BHU, ही इज एलमनाई ऑफ BHU, ही इज ऑल्सो एक स्टूडेंट ऑफ BHU, ही टॉट एट उत्कल यूनिवर्सिटी, कर्नाटका यूनिवर्सिटी, हैदराबाद यूनिवर्सिटी, एंड ही रिटायर्ड इन 2015 फ्रॉम हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी, एंड ही रोट सेवरल बुक्स ऑन फिलोसफी, फिलोसफी ऑफ लैंग्वेज, माइंड कॉन्शियसनेस एंड अप्लाइड फिलोसफी। सर आई वुड लाइक मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम सर। क्षमा चाहती हूँ प्रोफेसर पांडे जी एंड प्रोफेसर मिश्रा जी, आनंद मिश्रा जी, डॉक्टर श्रुति मिश्रा जी एंड ऑल माय एस्टीम फ्रेंड्स इन द ऑडियंस। इट वाज रियली अ ग्रेट लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर मी टू लिसन टू प्रोफेसर पांडेस डिस्कोर्स ऑन द रिलेशन बिटवीन शंकर एंड श्योरबिंदो। ही हैज वेरी एक्सप्लिसिटली एंड विथ सफिशेंट आर्गुमेंट एंड विथ लॉजिकल आर्गुमेंट्स he has proved how Sri Aurobindo has rejected Shankara's Mayavada, or what Sri Aurobindo calls the doctrine of illusionism. That is the word he uses in Life Divine. So it was really an excellent way of going into the debate between Shankara and Sri Aurobindo on the question of the status of the world, that the world is Satya or Mithya. And Professor Pandey has very rightly pointed out that Sri Aurobindo has opposed the whole Advaitic tradition, which reduces the world to an illusion or something like Mithya. Of course, it is a matter of interpretation whether Shankara was an illusionist or not.
many Shankarites can very well defend that he didn't mean that the world was an illusion. World is an illusion. Anyway, that debate I'm not going to enter because I don't have expertise either on the traditional systems. But what I will just point out, and which Professor Pandey also indicated towards the end of his lecture, the two concepts which are very significant for Sri Aurobindo are the concept of supermind and the concept of logic of the infinite, on which there was a question, and Professor Pandey has explicitly defended the idea of the logic of supermind. And also he has referred to the idea of evolution and involution, Arohan and Arohan and the other word, Avarohan, I think that is the correct one. So that also is significant, Sri Aurobindo. Now let me just point out that Sri Aurobindo was never struggling with Shankara in his life divine, nor in his other works. Just as Shankara in his Brahma Sutra Bhashya dismissed whole Buddhist tradition in a few words or few sentences, similarly, Sri Aurobindo has done the same treatment to Shankara. But it is up to us, the scholars, to go into the details of it, which Professor Pandey has done. But Sri Aurobindo was never struggling with Shankara because he thought it is something must be put aside, and he did that. He went on exploring the new aspects of his philosophical thinking, new aspects of, let's call the Upanishadic thinking or the Vedantic thinking. He was an Advaitin, there is no doubt of it, but it is not a traditional Advaitin. He was an integral Advaitin, as we can use Professor R.S. Misra's words, that is the title of his book, Integral Advaitism. We can use that legitimately, or we can call it Punna Advaitabad, or we can call it Samagrik Advaitabad. So in a sense, Sri Aurobindo was emphatic on the fact that there is no question of discarding the tradition. In the sense, he was a defender of the tradition, the Upanishadic Vedic tradition. That's why he wrote some commentaries on some Upanishads, and also he wrote the famous book, The Secret of the Vedas. That apart, he was exploring certain new aspects of our Vedantic thinking. The first thing which he felt, that Indian Vedantic thinking, after the creative period of the Upanishads, has never talked about, is the idea of a supermind. The concept of supermind has gripped Sri Aurobindo so much so in his life divine that one has to really understand why he is emphasizing so much on the supermind. And as Professor Pandey also referred to, that this finite mind, what we call the mind which is at present available with us, is not capable of knowing many things, especially it cannot know the ultimate reality, that is Sachidananda. So Sri Aurobindo agrees with the Upanishad that this our language and our mind are not sufficient enough to know the ultimate reality. But he was fully convinced that ultimate reality can be known. It is knowable, as Professor Pandey also has said. In fact, we know it through our experience, and perhaps Vedanta always accepts the anubhuti. Through the anubhuti, we do know. But for that anubhuti also, we cannot depend on the finite mind. So he thought of the infinite mind, or let us call the supermind. Now, how to account for a supermind? Does that supermind, is that supermind a conception of this mind? If this mind is conceiving a supermind, then that supermind will be again conditioned by this mind. So he wants to suggest that this mind has to be changed. This time, mind has to be transformed in order to be the supermind.
So the supermind is nothing something alien. It will not come from outside. It is the one which will evolve out of this present one. That's why he demands a theory of evolution, which traditional Vedanta did not accept. Chetana or consciousness is static, fixed, final. So there is no question of its evolving into something superior to itself. That's why Sri Aurobindo has brought in the idea of evolution. Without the concept of evolution, he cannot think of a supermind. How can you have a supermind when this mind is the only mind that you know and you are familiar with, and this is the only instrument that nature has given you? That's why he brings the nature into the framework. He says nature also is trying to become a supernature. The nature itself is propelling the human mind to ascend to the supermind. So this process of ascension has to be really chalked out, and that is what he was doing in his yogic experiences. Let us not forget that he was a yogi. He was not a yogi in the traditional sense of the term, who runs away from home and becomes a mendicant. That tradition he has just disowned. There is no question of mendicancy or no question of running away from anything, no escapism. So in that sense, you have to turn your attention to your interior experience, and through yogic process, which is again he calls the integral yoga. It is not this yoga or that yoga. It is an integral yoga, which he has expounded so efficiently, so marvelously in his synthesis of yoga. Now, these two ideas, that there must be evolution of consciousness, and this present consciousness, this human consciousness, which is called a transitional consciousness. It is an unfinished consciousness, and this must go above itself. And how it can go? By its own yogic effort, and by also the compulsion of nature. There is whole environment. There is a divine environment which is set up in the form of nature, which is compelling man to transcend himself or herself. So in that sense, the idea of evolution has to be brought in. But which kind of evolution it will be? Is it the Western type of evolution? Darwinian evolution, of course not. It was a purely materialist evolution. Though Darwin accepted the presence of mind or in life, but he could not explain how from matter mind can evolve. So there is a complete rejection of the Western model of evolution. How can from, even the emergent evolutionists like Alexander and Lord Morgan could not explain how consciousness will arise from a material base? How can matter, which is unconscious, give rise to consciousness? There is a paradox in this. So Aurobindo is reverting the whole idea of consciousness to its own Vedantic integral framework, that every evolution must presuppose involution. That is, Brahman must be already present in matter. So consciousness must be present only already in matter. Therefore, matter can evolve into consciousness. So this dual process of going up and coming down is already there. Brahman is already involved in the world. This is not a matter of argument. It is already there for him. That's why, as Professor Pandey also rightly pointed out, that matter is a form of Brahman. You can say matter already contains implicitly Brahman or consciousness. So in that sense, evolution is possible if involution is possible. And if you question involution, then you cannot account for evolution at all. That's why he rejects the Western model of evolution, which thinks of a linear process of evolution from matter to mind. And perhaps in Alexander, it is deity. But that deity is not very clear. It is nothing like a supermind in Sri Aurobindo. But Aurobindo is emphatic in his thinking that this mind, which already contains the seeds of the supermind, will evolve into the supermind. And that perhaps gives him enough justification for going towards the supermind, and from supermind to the Satchit
Anand. That means supermind is the media between the ordinary mind, the present mind of human beings, and Sachidananda Brahma. So it is the via media. In fact, it is the creative force. As he points out that the world is an explicit manifestation of Brahman because it is a manifestation carried through by the creative power of the supermind. Supermind is a creative power. It is, perhaps one can say, somehow resembles the Maya of Shankara, if Maya is also a creative power, but it is, I'll not go into the details, but the Shankara's Maya may not be as efficient in projecting the universe as Sri Aurobindo's supermind is. But the supermind itself is, in that sense, a stays in our understanding of the ultimate reality, that is Sachidananda Brahman. Now let us come, what does the supermind will give us? Can it give us a higher consciousness? Of course, it can give us higher consciousness. It is called supramental consciousness. What will be the form of that supramental consciousness? That is what is inconceivable from a very ordinary point of view. But let us assume that somebody is well enlightened by one's yogic practices, like Sri Aurobindo's own mind. Then in that case, Sri Aurobindo's mind can visualize what the supramental consciousness will be. As he rightly points out, it is a harmonious consciousness, it is all-inclusive consciousness, and it is the consciousness of Brahman itself. That means that consciousness is the Brahma Chetana. So in that sense, all the dualities are dissolved. The one transcends through supermind from the level of dualities, all the binaries, matter, mind, this duality, then finite, infinite, this duality, then world and Brahman, this duality, all are dissolved at that level of supramental consciousness. But that is exactly the key point to understand in any philosophical discussion. But how can we really imagine that supermind in which finite and infinite are together? They are same two aspects of the same reality. Similarly, world and Brahman are two aspects of the same reality. What is Dvaita? So in a sense, he agrees with Shankara that there is no Dvaita. Dvaita is overcome. But Dvaita is also real at a non-supramental level, that is at the present level. We are all really bound by our ordinary thinking, by our ordinary logic, and therefore we cannot see the ultimate reality as a harmonious whole or as the all-inclusive Brahman in which there is no duality. Now comes the question of what that logic of this infinite is. Is logic something specifiable? Is this logic something specifiable like the logic of the ordinary mind or the logic of the finite mind? Of course, we know the three laws of logic, law of identity, law of non-contradiction, and the law of experimental. These are the eternal laws of logic anywhere, whether in the West or in the East. So in that sense, this is the finite logic in which we exclude one from the other. P excludes not P. So, and P is identical with P. This we know universally, and that is the nature of what we call reason in the West. In the Western philosophy, reason becomes more important. And that is the rationality of the human mind in which we accept the logical laws. And that is supreme, for example, in a philosopher like Hegel. Though Hegel revised to some extent in the dialectical logic, but he was not completely from the formal logic. He did accept the law of identity, though contradiction, he said that both can be overcome in another form of another stage of development, but he was still struggling with the same Western logical framework. So his logic was not the logic of the infinite. It was still the logic of the finite. But he did accept that reason can expand itself in a certain infinite way so that it can accept both P and not P within a larger whole. And that is dialectical logic. But Sri Aurobindo's logic of the infinite is not just the dialectical logic of Hegel.
it is something more and richer than that. Though he has not given any law for the logic of infinite, but the infinite is its own law. Therefore, there is no law of the infinite. And how can the finite mind lay down the laws of the infinite, or the infinite mind, or the super mind? So in that sense, we have to accept with accept that the super mind can function in a way in which the ordinary laws of logic are not only overcome, but they are, in a sense, dissolved. Because there, in the logic of infinite, in that plane of that logical thinking, we do not have P and not P opposed to each other. They are assimilated into each other. They are one. They become one. Similarly, the dualities are dissolved because there is no duality. The world and Brahman become one. Therefore, the question of the world being asat doesn't arise. So in that sense, that logic will take us to the supreme reality, that is Satchidananda Brahman. And that is where we encounter the logic of the infinite. That means our mind has become so attuned to the Brahman that it becomes a supermind. And there we see that this lower logic, the ordinary logic, has no operational validity. And it becomes a new phenomenon, a new experience of the divine reality. And that is the root, that is the acme of the evolutionary process. When one becomes a divine being, one becomes a superman. The idea of superman, for example, can be misused, can be caricatured, just as Nietzsche's idea of supermind has been sufficiently caricatured, though Nietzsche never meant that he was thinking of a Hitler or somebody who will dominate the earth. None of the thing even Nietzsche ever imagined. Though Sri Aurobindo has a traditional way of understanding Nietzsche, he says, oh, Nietzsche talked of a super brute, an asura, but that is not actually true. But with reverence to Sri Aurobindo, we can always say that his opinion about Nietzsche need not be taken seriously, because he was not seriously engaged with Nietzsche. He was engaged with himself. He was engaged with his own tradition, where a supermind, possibility of a supermind, was implicitly there. When a Upanishad Rishi talks of a Brahmagnani, one who knows the reality in its completeness, that Brahmagnani is nothing less than a supermind and a superman. So the superman, Sri Aurobindo's superman, is not a fiction, is not something which is imposed from outside. It is evolving from our tradition. That way, in that sense, supermind should not be taken as a myth, or should not be taken as something extravagant, or something very absurd. He's only talking about a divinely realized person. And such persons are always there in any period of history. That's why he is very optimistic about the future of mankind. Though at the present scenario, we may not find supermen like Buddha, but Buddha is also part of our tradition, our consciousness. If Buddha is possible, then Superman is possible. So this is what Sri Aurobindo is trying. You see, Sri Aurobindo's entire philosophy is geared towards the future man, possibility of Superman. He thought, unless we talk about the future of humanity, which he expressed fully in his book, The Human Psyche, the ideal of human unity also. So he thought that the Superman or superhuman race is bound to arrive. This was his confidence, but this is a logical confidence, I think. It is a logical conviction that if man is born with all these intellectual powers that we have at our command, if such a man is possible on earth, after generations of evolutions from matter to life and to mind, if we are so capable of thinking bigger things in philosophy and literature and elsewhere, why not we think of a human race which is more enlightened than this one? Now, this is the conviction of a philosopher.
others may nullify it. Ordinary men will always bring down any ideal structure to the asses, to the ground. But that is the sign of an asura only. An asura destroys. A deva builds. And Sri Aurobindo is standing for the devas, the rishis. And the all asuras are condemned by him into the history of ignorance. He has no, he's so empathic about the nature of ignorance. Ignorance is, as Professor Pandey has said, ignorance is a means of our going towards knowledge. But ignorance cannot keep us bound. And those who tend to be bound by ignorance, he will call them the antithesis of Superman and the antithesis of supermind. So the last point which I will point out, that he revised the whole idea of a divine life. That also we must emphasize. The old idea of moksha, the old idea of sannyasa has been really given up by him. There is no sannyasa in that sense. You leave this world and enter into some other counter world. He says such a world is not there. This world has to be divinely transformed. Come here, do your yoga and transform your environment, your own consciousness and the consciousness of the people around you. This may be a Herculean task, but it is a task nonetheless, which a philosopher can always recommend. He has recommended this path, that divine life is possible. Moksha is no more relevant in the ordinary sense of the term. There is no moksha outside life. Where is life? Where is moksha outside life? If you cannot realize moksha here and now, in this form, in this body, where is moksha? And what sort of moksha is it? So we must, therefore, he did a great service to our tradition by reorienting the concept of a divine life, the concept of a spiritual life. So in that sense, I think we must remember Sri Aurobindo on this occasion, on the occasion of his birth tomorrow, that is on his 150th birthday. We must remember him with reverence. We must also examine his thoughts. We must also know how he differs from his predecessors, which Professor Pandey has done. And we must know what he is looking at, how he is projecting a new horizon for Indian philosophy. In fact, he has revolutionized Indian thinking. And in that sense, my salutation to the great philosopher, the Maharshi, the Mahayogi. And with these words, I conclude my discussion. Thank you. Thank you very much. Oh, very wonderful. Wonderful. Thank you, sir. Thank you. Congratulations. Thank you, sir. Thank you. Ashuti. It's really amazing lecture, sir. Very beautifully summarized it, in fact. And in entire lecture, we have seen that according to Sri Aurobindo, the absolute is neither being nor becoming, neither one nor many, but is beyond both stability and movements, unity and multiplicity, and are in fact our mental representations of the absolute. But we have also seen that our insight into the nature of reality reveals itself as boundless energy, as infinite in existence. And Sri Aurobindo feels that these two ways of apprehending the absolute are not opposed to each other. The absolute may appear as pure existence and also as a force. Sir, it was really wonderfully explained, and in such a time-bound lecture you have given, I think that our students will be definitely benefited with it. And if there is any questions you want to ask among students, you can, one or two questions. Maximum one or two questions. Abhinav Tiwari. Sir, presumably speaking, we are endlessly struggling with the notion of soteriological vocation of the intellectual history of India and the praxis of knowing infinity. Is it a reverie or something else which could be palpably functional in our life world? Sir, Abhinav Tiwari,
He had just asked. Okay, so should I respond now? Sir. Yes, I will respond positively by saying that we are struggling because philosophy never gets away from the old problems. So philosophy repeats the old problems. So soteriological problem of liberation is still with us, but we are thinking of redefining moksha, nirvana. We are thinking of Sri Aurobindo's way of going forward in our intellectual and spiritual journey. So it is not a disgrace on the part of philosophy to discard its past. We must take up those issues which our forefathers were struggling with, and we are trying to go forward. So in a sense, we are as forward looking as we ought to be, and also we are very much conscious of our past. So in a sense, it is not a defect of philosophical thinking that we are struggling, we are still struggling with our ancient problems about moksha, about nirvana. They are as much relevant today as they were relevant in those days. Okay, thank you. Shruti. Sir, I would like to ask one question if I'm allowed, ma'am. Yes, please. Yeah, sir, one question is from the question from evolution. Yeah. Sir, there are some patterns which we find both in East and West. Yeah. In the Western philosophy, if we look at the Kierkegaard's evolution, when he proposes the aesthetic, the ethical, the religious, or the psychologist Maslow's pyramid, when we talk about the evolution in the needs, or the Freud's evolution, the ID, ego and superego, or the similar evolution of the higher mind, illuminated mind, or intuitive mind, our mind, and then super mind. So do you find any kind of similar pattern between or among all conception of evolution? Because sometimes it is not the end, it is the path also which matches or which finds some commonality. Yeah, so second thank you for your question. I do not know if there is the concept of evolution in Kierkegaard or in Freud. So anywhere there is any seriality of things, that cannot be called a theory of evolution. You have to go to Darwin to understand evolution. That's one aspect of evolution. There are evolution theorists like Bergson. His theory is called creative evolution, and there is emergent evolution. And of course, there are others, but the at least Freud and Kierkegaard cannot be called evolutionists. Sri Aurobindo is an evolutionist in a certain sense of the term, but not in the Western sense of the term. Resemblance, of course. See, emergence, when you talk of emergence of mind out of life and life out of mind, there is emergence. But that theory of emergence of the Western thinkers doesn't hold good, because how can mind arise or evolve or emerge out of non-mind or matter? Is it a miracle in that sense? Do you think mind is a miracle which has come out of matter? Of course, in that sense, one has to say that matter itself has capacity, have the generative capacity to bring out mind. So in that sense, that mind will not be the mind in which we are talking of mind. That is a mind which is conscious, which is capable, which is having causal power, that mind, or which is as creative power, that mind cannot come out of matter. It will be it is what is called epiphenomenal mind, a non-causal mind, an inefficient mind. That is not what human mind really is. So in that sense, the emergentist theory or creative evolution, which does not really give autonomy to consciousness. If you do not give primacy to consciousness, then you cannot have a theory of evolution. So resemblances are there, but that is not what Sri Aurobindo is very much concerned about. In his Life Divine, where there is explicit theory of evolution, he never takes the name of these thinkers. Maybe he has them in mind, but he doesn't name them. So he is not concerned with them. He is concerned with his own tradition, where he is deriving a theory of evolution. And mind you, there is also theory of evolution. There is no theory of evolution in the Western theories or Western philosophy.
So in that sense, I think Sri Aurobindo's theory of evolution and involution is very unique. So we must see the uniqueness of his theory rather than search for its resemblance or its partial similarity with something else or some other theories. Okay, thank you for this very nice question. Thank you. Thank you very much, sir. Now, without any delay, because we are not having much time, so, sir, today's seminars, our president, Professor R.C. Sinha, sir, I would like to call upon him on the dais to give his presidential speech, please. Extremely sorry for the delay, because sometimes things are not always in our hands. So, sir, please, welcome. Okay. And kindly give your presidential speech. I must extend my thanks to organizers, especially to, I must congratulate Professor Anand Mishra for taking the charge as head of the department. Please accept my congratulations, Professor Anand Mishra. I must... Thank you, sir. So this is a first event. The moment you took the charge, you have allowed Shruti to conduct this. So I extend my thanks to Dr. Shruti Mishra. So thank you very much. And certainly there are so many persons, and especially to Professor Sri Prakash Pandeji and Professor Pradhan. Both were very illuminating and thorough too, very thorough. I cannot spare myself if I do not mention the name of my great friend, Professor Paneerselvam, who is very attentive and very careful to attend the events organized by different universities sponsored by ICPR, because he is the member of the ICPR, and I feel very comfortable when he is on he is present, because being the member of the governing body, it becomes our task also for members to join the events going on the way the people think. So there are so many names I may not remember, but Professor Pramod Kumar Bagre, Professor R.C. Pradhan, he deserves a lot of thanks. Professor S.P. Pandey, I have promised him because I interrupted, which is not very proper on my side. I do not interrupt. But since I could not resist my temptation to listen to Professor Pradhan, so I interrupted him. And I rightly interrupted because he is having so vast knowledge. So unless he is interrupted, he will not leave the dais. I knew that he has got sufficient material. So Professor Sri Prakash Pandeji, I promise you that one full lecture on Sri Aurobindo will be arranged, and you will be the only speaker. Let me see where, in which university, or whether in Lucknow, or whether in Delhi, or whether in BHU, if Professor Anand Mishra approves. So ICPR will be ready to finance. So thank you, all these formalities. Satendra Kumar is there. I must come to the theme, though the chairman is the most tragic fellow. And I have to face every day this tragedy. You can imagine, since last 2.5 years, I am facing daily this tragedy. The tragedy is that I am the last man to speak. The tragedy is that I have to listen each and every one.
The tragedy is that I have no time because it is a lunch. Normally it becomes lunch hour. But anyway, I was a student of BHU. I have got a great association, great appreciation, and I love BHU people. Without mentioning any word, I do love BHU, the campus, the people, the university, and the aura. So keeping in mind the theme, logic of infinite. Actually in life, the life divine is the magnum opus of Sri Aurobindo. He has dealt this problem in the life divine. Though Sri Aurobindo has explained the concept of reason in his celebrated book, The Human Psyche, he has made a distinction between the higher reason and the lower reason in the life divine as well as in the human psyche. So actually, if we want to understand the concept of the logic of infinite, I straightway go to the topic without explaining the periphery concepts. So if we want to understand the logic of the infinite, we have to read Sri Aurobindo, the life divine, and especially from page number 102 to certain 50 pages, then you can have a clear understanding of the concept of the logic of infinite. Why Sri Aurobindo needed a new kind of logic? We have got finite logic. Professor Pradhan mentioned it, the principle of identity, the principle of excluded middle, so the principle of contradiction. So Aristotelian logic, these three kinds of finite logic, the principle of identity, the principle of excluded middle, and the principle of contradiction. So naturally, these have been stipulated by Aristotle, and normally, ordinarily, keeping aside the symbolic logic, which is the latest development, late development, but the Aristotle was considered to be the father of the logic, and his logic, the traditional logic, the finite logic. So the entire philosophy or philosophizing, certainly without logic will not be possible. But Sri Aurobindo developed a new logic. And naturally, if we want to understand Sri Aurobindo's logic of infinite, we have to understand three, four concepts. How Sri Aurobindo differs from Advaitism, which Professor Sri Prakash Pandey has amply thrown light that, and Professor Pradhan also mentioned the name of the book, Integral Advaitism by Professor R.S. Mishra. Professor R.S. Mishra, his book is also very lucid, the Integral Advaitism. And that integral word is very significant. What is the meaning of integral? Because if you want to understand the meaning of the logic of infinite, so you have to understand the meaning of the integral too. So integral, metaphysical, in metaphysical sense and in epistemological sense. In metaphysical sense, it reconciles between materialism and idealism. And epistemological sense, it contends that knowledge can be obtained through
sense experience, reason, and intuition. So, if we integrate sense experience, reason, and intuition, that will be integral knowledge. Materialism and idealism, that is a meaning of integral. So metaphysical understanding of the concept integral and the epistemological understanding of the concept integral. So that makes a difference between Advaita of Shankaracharya and integral Advaitism of Sri Aurobindo. Moreover, there are sharp distinctions we have to understand in order to understand the logic of infinite. So I always say, I'm a bit impertinent in saying that Shankaracharya wanted to be very logical, and he is illogical. Advaitism is a very logical Indian system of philosophy, but he used the most illogical Mayavad in order to be logical. That is, at one time or in some of the meetings, I pointed out, though I had been subjected to criticism, because it was natural, because we philosophers in India, we cannot afford to say anything about Shankaracharya. If you afford to say, you are marginalized. For instance, Sanskrit professor having philosophy background, Professor Ramotar Shastri. He was a professor in Patna University. He criticized the Advaitism, and he propounded Paramartha Darshan. But nobody in philosophy takes his name, though his contribution is wonderful. But nobody can afford to talk about in the field of philosophy about Ramotar Shastri. So that is the position. So, but I should go further. So logic of infinite, so Sri Aurobindo talks about the determinate and indeterminate. He does not think of that this world is a Maya. So naturally, here the concept of reason also requires to be explained in order to reach up to the level of the logic of the infinite. Normally, ordinarily, reason works with the logical principles of identity, contradictions, and excluded middle. But Sri Aurobindo has made a distinction between lower reason and the higher reason. Higher reason is the ontological reason, which prepares the ground. There is no gap between finite reason and the logic of the infinite. So if there is a gap, then the philosophy will suffer from some ambiguities. But in Sri Aurobindo, there is no gap between finite reason and the logic of infinite, because he has made two levels, lower region and the higher region, and then infinite logic of infinite. So higher region prepares the ground to probe into the ultimate. The ultimate goal is to probe into the ultimate reality, to fathom the depth of the ultimate reality. So I can make a comparison. Paul Tillich, a theologian, though theologian, but having a philosophical bent of mind. Paul Tillich is the Harvard professor, and he has also made a distinction between technical reason and ontological reason. And at last, he thinks that philosophy is
philosophy, the concern of philosophy is the ultimate concern, the ultimate reality. Sri Aurobindo also, likewise, he was also concerned with the ultimate, but his methodology was certainly different. Rightly, Professor Pradhan pointed out that theory of evolution of Sri Aurobindo is definitely different from the theory of the evolution of the Darwin. Darwin's theory of evolution is biological, whereas Sri Aurobindo's theory of evolution is spiritual. And moreover, the principle of evolution depends upon the principle of involution. If something cannot come out of nothing, that is established law of the physics. So naturally, the supermind cannot emerge unless and until it is involved. So evolution cannot be possible without involution. And Professor, the chairman has to summarize only, and Professor Pradhan highlighted this principle. So naturally, there are certain things which are required to be discussed, and hopefully the logic of infinite is not an ordinary logic in the sense that it is not a logic which can be understood in the logical sense. It is a divine logic, and naturally we are not used to understand such type of logic which Sri Aurobindo contrived. So with these words, I congratulate all the speakers, and I keep in mind the time limit, because every day somewhere I have to preside, and if I exceed the time limit, naturally I will be doing injustice. But speakers can do, they are free, but the chairman or the president cannot. So for that, I beg to be excused, sir. I thank you all, and I thank Shruti. Shruti, I know her since her childhood, so I must I wish she should organize such type of, because the whole personality is revealed through discussions, through these sorts of events. So, and Professor Anand Mishra, he has taken over the charge of BHU, and hopefully under his able guidance, you will be in a position to organize much more. And ICPR is now in the hands of BHU. Earlier also it was, but now since member secretary has joined, so you can have all the advantages of the ICPR, and so long, and the BHU is a central university, so nobody can say that why you have favored BHU, and we are ready to extend all supports. Thank you very much. Thank you, Professor Paneerselvam, for giving a very, very rapt listening to us in a very attentive way. Thank you very much. Over to Dr. Shruti Mishra. Sir. Okay. Thank you very much, sir. Such a tremendous explanation of logical foundations of Sri Aurobindo. Divine life, then, is the ultimate destiny, the goal of evolution. The distinction between the Superman and the Jivan Mukt itself shows that the attainment of the supramental status is not the ultimate destiny of man. The Superman are also required to work for the transformation of others, and therefore, the ultimate goal of evolution lies still ahead.
thank you, all of you. But I would like to call upon now Dr. Rahul Maurya ji for Thanksgiving. Dr. Rahul, over to Dr. Rahul Maurya. Okay. Am I audible? Yes. Absolutely. Yes. Okay. Thank you, Dr. Shruti. I am Dr. Rahul Kumar Maurya, Assistant Professor in the Department of Philosophy, Banaras Hindu University. It is an honor and privilege to propose a vote of thanks as asked by the department. I would like to extend my hearty gratitude to the Chair, Professor R.C. Sinha sir, for taking his time out from the busy schedule and being present over here and patiently listening, and the kind of generosity and love that you have showed for the department and Banaras Hindu University is really overwhelming. And the kind of illuminating remarks that you have made on Aurobindo's philosophy about infinite logic and the idea of determinate and determinate concept as discussed in Aurobindo's philosophy. So I would like to once again thank you, sir, for your precious time that you have taken out for today's seminar and chairing the session. Next, I would like to thank Professor R.C. Pradhan. Sir, it's an immense pleasure and privilege to listen to you. Since my JNU days, where I had many occasions to listen to you, and every time it has been an enlightening experience. And even in today's talk as well, you have made such an impressive remarks, which has been really crystal clear and further illuminating the discussion on Aurobindo's philosophy, especially this idea of evolution and involution. And I think technically this idea of involution should be first and the evolution will come later, because if the involution is not there, if it is not preordained, then the evolution of this ordinary mind cannot happen as discussed in Aurobindo's philosophy. So thank you so much, sir, for being with us and making such an enlightening remarks. Thank you so much, sir. Next, I would like to thank our speaker of the day, Professor S.P. Pandey, sir, who has made such a elaborate and thorough discussion on Aurobindo's philosophy. And I mean, this, to me, Aurobindo's philosophy has been coming first time in such a detailed manner, and to which I think Professor S.P. Pandey has been, you can say, a scholarly presentation that he had made. And this presentation of today's talk must be beneficial not only to the research scholars, but I think to the many of us who are very new to this kind of contemporary Indian philosophy, because particularly for me, I have come from an analytic philosophy background. So I think this has been a really illuminating talk that Professor S.P. Pandey has presented. It seems that Aurobindo's philosophy has emerged from eliminating all sorts of logical inconsistency, which is there in Shankara's philosophy. So you can say it is a logical version of Advaitic philosophy, which Aurobindo has presented. And the most important idea is, I think the concept of moksha, as discussed by Aurobindo, I think the way it has been brought as a worldly concept, right? And not in a sense that one can attain moksha in a trance world. I think that can attract many of the people to really practice yoga and attain liberation in this world. So thank you so much, sir, for making such a wonderful presentation on today's discussion.
Next, I would like to thank our head and professor Anand Mishra sir. It is all due to sir that this initiative of Saturday seminar has come into existence, and we have very soon started having lectures on every Saturday. And I wish that the department will witness many of the important and enlightening discussions in the time to come. So thank you so much, sir, for allowing us to have such kind of lecture series on every Saturday. Next, I would like to thank our senior professors like Professor Mehta and Professor Sachidanand sir, and Professor Chaudhary sir, Professor Jha sir, Professor S.C. Dubey sir, Dr. Pramod Bagre sir, and Dr. Grace Darling, and Dr. Balesar Yadav sir. And there are some eminent professors from other universities who have been also participating and patiently listening and making this seminar or talk successful, like Professor Paneer Silvam, Professor Ranjan Panda sir, and Professor Jyotsna Madam, who has been from our college been attending. And lastly, I would like to thank our research scholars and other students and the participants across the universities patiently attending and listening and making this seminar successful. So I would like to extend my hearty gratitude to each and everyone to be here and making it a grand success. Thank you all. So, but you, this is not the end. This is the end of the seminar. But again and again, we will continue to invite you all. And we are fully confident that you will accept our invitation to be here on the dais of Department of Philosophy and Religion, BHU. Sir, aap logon ko fir se yahan par aana hoga. Thank you. Thank you. Thank you. It will be a pleasure. Our pleasure. Sir. Namaste. Thank you very much. Thank you. Okay, thank you, sir. Thank you. Thank you, everybody. Thank you, sir. Thank you. Professor R.C. Pradhan, sabko, Shruti, namaste. Pitaji ko namaste bol dena mera.